Hare Krishna. Let us start with chanting. All of you can repeat after me. Jai Shri Krishna Chaitanya. Jai Shri Krishna Chaitanya. Prabhu Nityananda. Prabhu Nityananda. Shri Advaita Gadadhara. Shri Advaita Gadadhara. Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda, Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.
हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे
हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण Krishna, we'll start with prayers. ओम अज्ञान तिमिरंधस्य जनांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदामय्यं ददाति स्वपदांतिकं वंदेहं श्री गुरु श्रीयुता पदकमलं श्री गुरुन् वैष्णवांश्च श्री रूपं सागर जातं सहगना रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजना सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादान सहगना ललिता श्री विशाखान्वितांश्च हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानु सुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये नमः ओम विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी नीति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे ओके सो हरे कृष्णा वेलकम आई वेलकम ऑल ऑफ यू फॉर 17th चैप्टर 17 पीपल फॉर 17th चैप्टर ठीक है 17 लोक 17वा चैप्टर सो इन द लास्ट चैप्टर वी विल जस्ट सी द ओवरव्यू ऑफ द लास्ट चैप्टर द नेम ऑफ दिस चैप्टर इज श्रद्धा त्रय विभाग योग ठीक है सो डिवीजन ऑफ फेथ दैट इज द नेम सो वी विल सी दैट सो इन द 16th चैप्टर व्हाट वी सॉ 16th चैप्टर Krishna first of all describes the qualities, demonic qualities and the divine qualities. First Krishna describes divine qualities in first three shlokas, okay? And then after that Krishna defines the demonic qualities and then how they develop. Then some other aspects we saw how by A, B, C, D we can give them up, okay? How those qualities Krishna says those who are demonic people, they go glide down. ठीक है दे गो टू द हेलिश प्लैनेट्स एंड ऑल डेमोनिक क्वालिटी दे टेक बर्थ इन एनिमल स्पीसीज अगेन एंड अगेन देन व्हाट आर डेमोनिक पीपल व्हाट डू दे थिंक दैट आई एम द बेस्ट ठीक है आई एम
I am the soul, everything. Whatever I do, I am the person, I am doing everything. Everything is in my control, and this is my enemy. I will kill him. I will earn more. I want to satisfy myself. All demonic qualities we saw. And then removal of demonic qualities. So there Krishna tells about three qualities we should give up. That is three gates to hell. Lust, anger, and greed. These are the three gates to hell. And Krishna tells that one who takes up to bhakti, he goes above this. And then there comes the picture of three modes ka fir se aata hai. So then now 17th chapter is based on faith. So acronym is FACE, FACE. So F for faith, what are the types of faith? If a person does not have faith in scriptures, because Krishna tells in previous chapter that yah shastra vidhim utsarja vartate kamakarata na cha siddhim avapnoti na sukham na param gatim. So one who does not keep faith in shastras, such kind of person, he cannot get happiness in this world, neither in the next. And he will not get any perfection also. So Arjun now asks Krishna that, you know, what if some people, they do activities, but don't have faith. Okay, faith. They don't have faith. Then Krishna will explain about yagya, dana, and tapa. Three words we have to remember in this chapter, very important. Yagya, dana, and tapa. All these three Krishna will explain. That is yagya, austerities, charity. Sacrifice, austerity, and charity. And then Krishna tells, I am the enjoyer of everything. Okay. That all these things should be done for his pleasure. So we have already seen, we have discussed this thing, that we have to do things for Krishna's pleasure. But actually, you may say, Prabhuji, why are we seeing this thing every time? Because we are discussing, it is also discussion, correct? And we have gone through, like I have gone through whole Bhagavad Gita. Though even if we are discussing second chapter, still I will be discussing something which is in 17th chapter or 18th chapter, because so that we can understand second chapter. So that's why we have already seen that everything should be done for the pleasure of Lord. Even in 5th chapter, 29th verse, Krishna tells there also, Bhoktaram Yajna Tapasam. So there also Krishna tells, I am the Bhokta, Yajna Tapasam, Sarva Loka Maheshwaram, Surudham Sarva Bhutanam. I am within everybody's heart. I am the benefactor. There we have seen that we should understand that I am not the proprietor of everything. All these things Krishna says there. So we have been discussing these things. But in this chapter, especially, we'll see more refined way. Okay? How we should use our austerities, our tapa, our yagya, whatever we do, and whatever dan we do, charity, that should be done for Krishna's pleasure. So that we'll see specially. So the word faith itself nowadays, if we see, the word faith itself is becoming negative in people's, their mind of people, that faith is negative, and actually people are getting fact is actually becoming very popular nowadays. Somebody tells facts, okay? So many people died, 20% people died in this area, and this happened, and because of these wars, and because of this, okay, hum bolte ho ye fact bata raha hai. Then we get faith in facts, but actually if you tell I have faith in God, then people have a negative connotation about faith, if you just talk about the term faith. But we should see that faith is in everything, every place we have to keep faith. Okay? 90% of the things we do are the things we have to keep faith first, and then only we have to do. Like for example, we get up early in the morning, and immediately after going, like we take milk or whatever, after brushing teeth, everything, we take some milk or fruit or whatever breakfast we take. So we have to keep faith that this and this person have not put poison in that, correct? So we have to keep faith. Whenever we sit in the, we are going for office, and we go and catch a bus. So we keep faith that the bus driver must be knowing driving, correct? We keep faith that he has license and he knows how to drive. We don't ask that bus driver, bus pakadne ke pehle, sir, aapko driving aata hai kya bhaiya? Aata hai na? License dikhao? Haan, theek hai, fir main bus mein chadunga. Nahi, we keep faith. We go to a barber shop, theek hai? And there, wo barber, he keeps that, wo us tarah, ya fir hum bolenge, wo, jo bhi wo sharp knife jaisa, theek hai? He keeps there, here, theek hai? For shaving. So we keep faith that he is not going to cut my throat with that, correct? So we go to any doctor, we have to keep faith first. Faith, bahut important cheez hai, sabse pehle faith aata hai. So if somebody is telling, I am atheist, I don't believe in God,
That means he has faith in non-existence of God. So there also faith comes, correct? He has faith that God does not exist. So faith आ ही जाता है. So faith is there everywhere. We cannot negate. Faithless society is not possible. Faithless human being, not possible. You have to keep faith in somebody, something, somewhere. Okay? Now, Arjun is asking, oh Krishna, what is the situation of those who do not follow the principles of scriptures, but worship according to their own imagination? Okay? अर्जुन थ्री मोड्स के बारे में पूछ रहे, गुडनेस, पैशन और इग्नोरेंस में के बारे में पूछ रहे हैं. बोल रहे कि कुछ लोग हैं जो अपने इमेजिनेशन के हिसाब से चलते हैं. ठीक है, दे डू स्पिरिचुअल एक्टिविटीज. ठीक है, वो स्पिरिचुअल एक्टिविटी करते हैं, बट वो अपने इमेजिनेशन के हिसाब से करते हैं, अपने मन से करते हैं. ठीक है, तो कृष्णा क्या बोल रहे हैं, इफ वन डज नॉट फॉलो द वेदास, वन विल फॉलो द नेचुरल इंस्टिंक्ट विच विल बी इन गुडनेस, पैशन और इग्नोरेंस. सो अर्जुन का क्वेश्चन समझना चाहिए पहले हमको विथ सम एग्जाम्पल्स, तो आपको क्लियर होगा, नहीं तो नहीं समझेगा. ठीक है, बहुत बहुत परफेक्ट क्वेश्चन है. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. आप मोस्ट ऑफ यू आर फ्रॉम महाराष्ट्र, करेक्ट? ऑलमोस्ट ऑल, एक्सेप्ट कोई होगा तो एक दो लोग. सो महाराष्ट्र से आप, सो आप महाराष्ट्र में देखते हैं सबसे बड़ा फेस्टिवल कौन सा होता है महाराष्ट्र में? सो दैट इज गणपति फेस्टिवल, करेक्ट? गणेश चतुर्थी और फिर गणपति का फेस्टिवल होता है, गणपति की डीटीज करते हैं, इंस्टॉल करते हैं वगैरह सब कुछ, है ना? सो इफ वी सी द नंबर ऑफ what we say, people who are establishing deities of Ganpati, if we see the, what we say, the daily things which are happening, spiritual things, वो सब बहुत है, बहुत होता है पूरे महाराष्ट्र में. हर घर में एक, हर घर में आप देखेंगे, हर घर में गणपति बिठाते हैं, हर गली में एक बड़ा गणपति बिठाएंगे, और कितना सारा चीज होता है, करेक्ट? सो फ्रॉम दैट एंगल वी मे से, अरे इतने स्पिरिचुअल लोग है सब लोग, करेक्ट? बट ऑल थिंग्स आर गोइंग ऑन on once according to their own imagination, their own whims. How? You may say, Prabhuji, क्या बोल रहे हैं अपना? ऐसा होता है गणपति, हमारे गणेश फेस्टिवल, अरे हमारे गणेश, सबका गणेश फेस्टिवल है. ठीक है, गणेश, गणेश जी इज प्योर डिवोटी एंड वी वॉन्ट टू वर्शिप हिम. ठीक है, बट whims अपने मन से, इमेजिनेशन से, वो क्या है? दैट इज रॉन्ग. वॉट दे डू इज, देखिए गणपति का जो मूर्ति है, कभी कभी गणपति का मूर्ति, बाहुबली पिक्चर आया तो गणपति को क्या कर दिया, गणपति को बाहुबली बना दिया. He is carrying Lord Shiva, ये ऐसे कैरी करे, बाहुबली उनके बॉडी बना दी पूरी. कभी कारगिल वॉर हो गया तो गणपति को ये बना दिया, क्या बोलते हैं उसको, सोल्जर बना दिया गणपति को. कभी गणपति के हाथ में गिटार दे दिया. ये क्या है? दिस इज ऑल फुलिशनेस. ये सब अपने मन से चल रहे हैं. दे आर दीज पीपल, इट वी कैनॉट से दैट दे डोंट हैव फेथ और दे आर नॉट वट वी से दे आर नॉट फॉलोअर्स. दे आर फॉलोअर्स बट दे आर डूइंग द थिंग्स ऑन देयर ओन. यहाँ पे वेदास से कुछ नहीं लिया जा रहा है. ठीक है, गणपति बिठाते हैं, पूजा कभी भी कैसी भी कुछ भी पूजा, दे आर ऑफरिंग वॉट एवर फूड दे लाइक. शास्त्र के हिसाब से व्हाट फूड शुड बी ऑफर्ड टू गणपति, वो देखते हैं. नहीं, अपने मन से लोग कुछ भी करते हैं. दे आर प्लेइंग वो कार्ड्स खेलते हैं गणपति के पीछे रात को, शाम के टाइम पे दारू पी के नाचेंगे, पिक्चर के गाने, मूवीज के गाने, ऐसे गंदे गंदे गाने नाच रहे हैं. दे आर वो गणपति का ड्यूटी है, गणपति जी है, यानी पूरे वर्ल्ड में सबसे जो टॉप मोस्ट जो साधु रहेगा या डिवोटी रहेगा, यानी साधु के सामने तो हम नहीं करते ना, सबसे टॉप मोस्ट डिवोटी रहेगा वो गणपति के सामने कुछ भी नहीं है. इतने बड़े डिवोटी गणपति, इतने बड़े पर्सनालिटी है. ठीक है, ही इज पार्ट ऑफ गॉड ओनली. तो वो गणपति जी के सामने ये दारू पी के, कपड़े निकाल निकाल के डांस कर रहे. सो इज दिस फॉर प्लेजर ऑफ गणपति और इट इज देयर ओन विम्स? व्हाट डू यू थिंक? यू नो, ये गणपति के प्लेजर के लिए, व्हाट डू यू थिंक, गणपति जी विल गेट प्लीज्ड बाय दिस और नॉट? व्हाट डू यू थिंक, ये सबसे वो प्लीज होते होंगे क्या? यस, बिकॉज आई वॉन्ट टू नो व्हाट डू यू फील. यस यस. सो ये अपना उनके मन से चल रहा है, तो ये मन से फैंसीज, उनके मन का जो डिजायर है, मन में जो अच्छा लगता है उस हिसाब से करते हैं. सो ये लोग, अर्जुन इज आस्किंग, ये कौन से इसमें, बिकॉज दे आर फॉलोइंग समथिंग. ठीक है, कर रहे लोग, बट दे आर इन गुडनेस, पैशन और इग्नोरेंस. ठीक है, ऐसे सिर्फ यही एक एग्जाम्पल है, ऐसे कई सारे एग्जाम्पल है जो लोग अपने मन से कुछ भी करते हैं. ठीक है, इफ सम पर्सन डाइज दे मेक अ टेम्पल फॉर हिम. कोई स्पोर्ट्स स्टार के लिए टेम्पल बना देता है, कोई क्रिकेट स्टार के लिए टेम्पल बना देता है. तो ये सब चीजें क्या में आ रही है, ये सब कौन से कैटेगरी में आ रही है, वो समझता नहीं है. यस यस.
सो ये सब कौन से कैटेगरी में आ रहे हैं वो अर्जुन पूछ रहे हैं, ये सब कौन से कैटेगरी में है मुझे बताओ। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि हमें हर दूसरा आदमी इस टाइप का मिल जाएगा जो कि इस टाइप का क्वेश्चन पूछ रहा है, जिसके माइंड में ऐसी चीज है कि वो अपने मन से कुछ तो कर रहे हैं, ठीक है। सो कृष्णा क्या बोल रहे हैं, अगर कोई वेदास को फॉलो नहीं करता तो वो कहाँ पे आ जाता है, गुडनेस पैशन और इग्नोरेंस में आ जाता है। सो वी शुड अंडरस्टैंड दैट गुडनेस है, उसके नीचे पैशन है, उसके नीचे इग्नोरेंस है। ये मत करो विद्या माता जी, ओके ठीक है, बाय मिस्टेक हो गया। सो इग्नोरेंस है, उसके ऊपर पैशन है, उसके ऊपर गुडनेस है। यस यस करेक्ट है। वो देखो दीज पीपल दे कम फॉर डोनेशन और वो कितना पैसा मांगते हैं जो भी। यस करेक्ट। सो इग्नोरेंस है, उसके ऊपर पैशन है, उसके ऊपर गुडनेस है, गुडनेस के ऊपर शुद्ध सत्व है, ठीक है। शुद्ध सत्व इज अबाउ सत्व गुण ऑल्सो। सो लॉर्ड्स वर्शिप इज टू बी डन इन शुद्ध सत्व, इट बिकम शुद्ध सत्व। सो भगवान बोल रहे हैं अगर कोई वेदास को नहीं रेफर करता है तो उसका ये थ्री मोड से रिलेटेड होता है उसका वर्शिप भी। सो वर्शिप को भी भगवान क्या बोल रहे हैं, उसको भी मोड्स में अपन ने कन्वर्ट कर दिया, गुडनेस पैशन और इग्नोरेंस में, ठीक है। सो फॉर अ डिवोटी भक्त कृष्ण प्रेम उसका सबसे पहले क्या है, शुद्ध सत्व में जाता है, वो शुद्ध सत्व में प्रैक्टिस होता है भक्त का प्रैक्टिस, इट इज इन शुद्ध सत्व, ठीक है। भक्ति शुद्ध सत्व में है, शुद्ध सत्व के ऊपर गए तो फिर भक्ति, फिर ऊपर गए तो प्रेम, एंड एट लास्ट वी गेट कृष्ण, ठीक है। बट जो कामी रहता है, वन हु वांट्स फ्रूट, वो रजोगुण में रहता है, ही इज इन रजस, रजोगुण, वो अपने कर्म पे फोकस करता है, कर्म से उसको एंजॉयमेंट चाहिए होता है, मैक्सिमम कहां तक जाता है तो स्वर्ग लोक तक जा सकता है, ठीक है। और जो ज्ञानी होता है, इंटेलिजेंट फिलोसॉफिकल पर्सन, शास्त्र बहुत पढ़ता है, वो ज्ञान अपना डेवलप करता है, ज्ञान डेवलप करने के बाद ही अंडरस्टैंड्स दैट दिस वर्ल्ड इज फ्यूटाइल, आई डोंट वांट टू स्टे हियर, यहाँ पे प्रॉब्लम्स ही है, आई वांट टू गिव अप ऑल दिस थिंग्स, आई वांट टू हैव मुक्ति, वो मुक्ति के लिए जाता है और लास्ट में ब्रह्मन तक जाता है। सो डिवोटी शुद्ध सत्व में वर्क करता है, ठीक है, शुद्ध सत्व में भक्ति, शुद्ध सत्व में भक्ति, ऐसा बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है। अब ये तीन ब्रदर्स है कौन से, तो हम देखेंगे रावण है, ठीक है, रावण, कुंभकर्ण एंड इनसे विभीषण। सो ये तीनों अलग अलग मोड्स में दिख रहे हैं यहाँ पे। रावण इज इन पैशन, ठीक है, पैशन, इसीलिए वेरी लस्टी, ऑलवेज बिहाइंड वुमेन, उसको रावण को सबने समझाया, उसके वाइफ ने समझाया, मंडोदरी ने समझाया, फिर विभीषण ने समझाया, एवरीबडी, बट ही विल नॉट लिसन, दिस इज नेचर ऑफ अ पैशनेट पर्सन, ही सेज आई विल डू इट, मैं करके ही रहूंगा बस, मुझे कोई रोक नहीं सकता, वो पैशन है। कुंभकर्ण फुल्ली इग्नोरेंस, इग्नोरेंस का प्रतीक क्या बोलते हैं, एग्जाम्पल बोल सकते हैं हम लोग, इग्नोरेंस का देना है तो दैट इज कुंभकर्ण, ठीक है, ऑल द टाइम ड्रंक एंड स्लीपिंग ऑल द टाइम, ठीक है। और विभीषण इज मोड ऑफ गुडनेस, ये हम सबको पता है, ठीक है। तो जो मोड ऑफ गुडनेस है, दे कैन एक्चुअली गो टूवर्ड्स गॉड, गेट व्हाट वी से, गेट दिस नॉलेज, अंडरस्टैंड दिस नॉलेज, दे कैन डेवलप लव फॉर गॉड, गुडनेस के, गुडनेस में जाता है तो वो शुद्ध सत्व में जा सकता है, इसलिए गुडनेस की एक्टिविटीज करना चाहिए। अब भगवान ऑस्टेरिटीज के बारे में बोल रहे हैं, ऑस्टेरिटीज को हम हमारे लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, वी कॉल इट एज तप, ठीक है, तपश्चर्या, तप करना, यानी टू निग्लेक्ट बॉडी, टॉर्चर बॉडी बोल सकते हैं, ठीक है। सम पीपल दे टॉर्चर देयर बॉडीज, फॉर व्हाट पर्पज यू आर टॉर्चरिंग, ठीक है, फॉर सर्विस पर्पज यू आर टॉर्चरिंग, टॉर्चरिंग इज नॉट प्रॉपर वर्ड, आई एम नॉट गेटिंग एक्जैक्ट वर्ड, बट टू गिव लेस कंफर्ट टू योर बॉडी, That is called austerity, ठीक है, austerity, less comfort देना चाहिए, austerity mind का भी होता है, austerity हमारे body का भी होता है, ठीक है। So तीनों modes में lifestyle कैसा होता है, तो lifestyle in three modes, so faith and worship, food, sacrifice, conduct, speech, mind control, all these things they stringent, okay, all these things, ये सब modes के हिसाब से change होते हैं, faith and worship भी, फूड भी, सेक्रीफाइस भी, कंडक्ट भी, स्पीच भी, माइंड कंट्रोल, ये सब चीजें अलग अलग मोड्स के हिसाब से चेंज होते हैं। सो वी आर गोइंग टू सी वन बाय वन, फेथ एंड वर्शिप। सो कृष्ण क्या बोलते हैं, मेन इन मोड ऑफ गुडनेस, उनका फेथ काय पे होता है, तो उनका फेथ होता है डेमिगॉड्स पे, गुडनेस के बारे में, चालू है शुद्ध सत्व के बारे में नहीं है, हाँ गुडनेस के बारे में, सो दे हैव फेथ इन डेमिगॉड्स, ठीक है, तो हायर है, चलो। मोड ऑफ पैशन, दे वर्शिप डेमन्स, डेमन्स को वर्शिप करेंगे, डेमन्स को वर्शिप करना है, यानी किसको वर्शिप करेंगे, तो वो ये वर्ल्ड के जो लोग हैं उनको वर्शिप करेंगे, इस वर्ल्ड के जो लोग हैं उनको, जैसे वो बहुत पैसे वाला हो गया, देन दे विल वर्शिप हिम, दे विल गिव रिस्पेक्ट टू हिम, सर्व हिम,
कोई इस वर्ल्ड में कोई आगे चला गया है, साइंटिस्ट है कोई, कोई बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, उसने बहुत बड़ा कुछ करके बता दिया, चलो उसको वर्शिप करते हैं। They give their time and energy for that purpose. और जो ignorance में है वो ghost और spirits को worship करता है. So जो faith और worship है वो इस हिसाब से change होता है. So if we see people who are worshipping other people, ठीक है, passionate, so we should understand that they are in passion, they are in mode of passion. Yes, we'll not take name, but yes, there are many people, different people. ठीक है, अब ये पढ़ो, आपके दिमाग के ढक्कन खुल जाएंगे। ठीक है, कभी कभी हम देखते हैं कोई आदमी बहुत ऑस्टेरिटी कर रहा है, तब कर रहा है तो हम उसको रिस्पेक्ट करते हैं ना, हम बोलते वाह बाप रे कितने बड़े लोग, पैरों में गिरते। बट यहाँ पे कृष्णा क्या बोल रहे हैं, ये डेमन्स है, डेमन्स। देखो, दोज हु अंडरगो सीवियर ऑस्टेरिटी, बहुत सीवियर तपस्या कर रहे हैं, जो कि ऑस्टेरिटी एंड पेनेंसेस विच आर नॉट रिकमेंडेड इन द स्क्रिप्चर, स्क्रिप्चर में कहीं भी नहीं है करने के लिए बोला ऐसा, लेकिन वो क्यों कर रहे हैं, आउट ऑफ प्राइड, egotism, lust and attachment, ये सब चीजों के लिए कर रहे हो, just to show off, लोगों को बताने के लिए, show off के लिए। I went to Kumbh Mela in 2015 or 16, I feel 15 शायद से, 15 or 16. So at that time we saw many Babaji, many people, ऐसे बड़े बड़े जटा और ये सब थे, तो उसमें से कुछ लोग थे, that person he was standing, he said he is standing from last some 21 years, something like that. 21 years से वो खड़ा है, वो सोया नहीं आज तक सोया नहीं 21 years से। Just think about that person, सोया नहीं, वो खड़ा ही है, वो standing ही, सोता भी standing नहीं है। ठीक है, वो उस तरह से है वैसा। और कुछ लोग हैं जो सिर्फ पानी पीते हैं, जो कम खाते हैं, जो अलग अलग तपस्या, कुछ साधु है जो what we say, they will not speak only, मौन रखेंगे, कुछ भी नहीं बोलेंगे कई सालों तक, but कई सालों तक बोलेंगे नहीं, लेकिन क्या करते हैं वो लोग, आमने सामने है एक मौनी बाबा इधर, ठीक है, एक मौनी बाबा इधर है, एक मौनी बाबा इधर खड़ा है, ये मौनी बाबा बहुत देर तक बात नहीं करते, ये भी बिल्कुल नहीं, दे हैव नॉट स्पोकन फ्रॉम मेनी इयर्स, बट उनके पास में एक ये रहता है, वन दिस पार्टी और पेन, ठीक है, एक ये रहता है, पेपर और पेन बोल सकते हैं हम लोग, वो उसके ऊपर लिखता है और वो पार्टी को फेंकता है उधर दूसरे के पास में, फिर दूसरा पढ़ता है उसको और फिर दूसरा उसको मिटाता है, कुछ लिखता है और वापस उसके पास भेजता है। सो इन शॉर्ट दे आर हैविंग कन्वर्सेशन, ओनली थिंग इज दैट दे आर नॉट स्पीकिंग, ठीक है, दे आर हैविंग कन्वर्सेशन। सो ये सब जो तपस्या कर रहे हैं, दे आर नॉट स्पीकिंग, सो दीज पीपल दे आर इम्पेल्ड बाय पैशन, ये पैशन में है, ये गुडनेस में नहीं है, सो दे विल नॉट गो अप। ठीक है, हमने देखा पैशन वाला पर्सन इसी वर्ल्ड में रहता है, ठीक है, जो पैशन वाला इसी वर्ल्ड में रहता है, और जो इग्नोरेंस में वो नीचे अधोगच्छन ते तमस है ना, तमस तमोगुण वाला नीचे जाता है, पैशन वाला यहीं पे रहता है, गुडनेस वाला ऊपर जाता है, करेक्ट, ऊपर यानी क्या, ऊपर वाले प्लैनेटरी सिस्टम में सत्व, शुद्ध सत्व है गुडनेस के भी जो ऊपर है, ही कैन गो टू कृष्णा, दैट इज आयर। ठीक है, सो ये लोग जो इतना पैशन में है, पैशन में अलग अलग, नाउ सी दिस पर्सन, ये पर्सन को देखो क्या कर रहा है वो, हम सोच के ही ये हो जाएंगे, गुजबम्स आ जाएंगे, वो इतना देर अपनी सांस रोक के रख रहा है, ये याद में देखो, सी दिस पर्सन आल्सो व्हाट ही इज डूइंग, ये रावण बहुत पैशनेट, सो दे टॉर्चर देयर बॉडीली ऑर्गन्स एज वेल एज द सुपर सोल ड्वेलिंग विद इन आर टू बी नोन एज डेमन्स, ये डेमन्स है भगवान बोल रहे, जो अपने बॉडी को इतना टॉर्चर करते, नो रिक्वायरमेंट ऑफ टॉर्चरिंग बॉडी, बॉडी क्यों मिला है, बॉडी हमें, वी हैव गॉट बॉडी फॉर सर्विंग गॉड, करेक्ट, so if we don't serve God then what is the use of that body, हम body को torture करके हम क्या कर रहे हैं, मुझे जो मिला, जैसे sometimes parents है ना, बच्चे को बोलते हैं बेटा ये you take this pen and you write something here, मेरे लिए कुछ लिखो, यहाँ पे लिखो, बच्चा क्या करता है, वो पेन को ही लेके तोड़ता है, कर रहा है वो, कर रहा है, फेंक रहा है उसको गुस्से में पेन, अरे तुझे बोला क्या है करने के लिए, what you are doing, so these people they are, Krishna is telling they are in mode of passion, ठीक है, demons है ये लोग। फिर फूड, आप बोलेंगे फूड कैसे थ्री मोड्स में, यस फूड आल्सो, हर मोड का फूड है, यू आर इन गुडनेस यू विल लाइक दीज काइंड्स ऑफ फूड, ठीक है, अगर आपको इस टाइप के फूड से अट्रैक्शन होता होगा, देयर यू आर इन मोड ऑफ गुडनेस, ये टाइप का फूड, ठीक है, यू मे लाइक इट, ठीक है, बहुत सारे लोगों को अच्छा लगता होगा, बट प्लीज एक्सेप्ट दैट दिस इज इन पैशन, इट विल इंक्रीज अवर पैशन, ये पैशन बढ़ाएगा, ये इग्नोरेंस, सड़ा हुआ फूड है ना, इग्नोरेंस है, अब ये सड़ा हुआ बता रहे, केला भी
मैंने जो ये देखो नॉन वेजिटेरियन फूड है, दारू से ये क्या बोलते हैं उसको, अल्कोहल के अलग अलग बेवरेजेस, ये सब क्या है, सड़ा हुआ है. एंड ये दिस इज अकॉर्डिंग टू मोड्स, ठीक है. सो द पर्सन हु इज इन इग्नोरेंस ही विल लाइक दोज थिंग्स, ठीक है. आई विल गिव एन एग्जाम्पल. One of my devotee friend, he was working in a company and he was sent to some country, maybe Japan. Japan mein, ठीक है, उनको वहाँ पे कोई ये था, कोई conference था and they had to go there. So 2-3 people were going to come. Manager level पे था वो, ठीक है. So 2-3 लोग वहाँ पे आने वाले थे. So ऐसा था कि whichever country you are coming from, you should carry something from the cuisine of that country. वहां उस कंट्री का जो भी फूड है वहां से कुछ आप स्पेशल फूड आप कैरी कीजिए, ऐसा ऐसा था. तो सबको, तो दोनों तीनों को कैरी करना था. तो उसमें ये कैरी करके गए वहां पे, चाइना से एक आया था, ये आए थे और भी कोई कंट्री से एक आया था, तीन लोग थे. तो ये यहाँ से क्या लेके गए, तो वो लेके गए यहाँ से हल्दीराम का रसगुल्ला और चना गो जोर गरम, ये सब लेके गए बहुत कुछ, ठीक है. वो लेके गए वहां पर और वहां पे टिफिन खोला सबने, तो इन्होंने वो रसगुल्ला वगैरह शेयर किया, फिर अब वो भी शेयर करेंगे, ठीक है. ये हमारा डिवोटी था बेचारा, ठीक है, नॉट इवन ईटिंग ओनियन गार्लिक, ऑल्सो यूज्ड टू नॉट ईट. और वो सामने वो चाइना वाला है, उसने क्या लाया, सो ही ब्रॉट कॉकरोचेस विच वेर फ्राइड कॉकरोचेस, और वो फिर शेयर कर रहा है इनके साथ में. सो ये बोल रहे नहीं, देख के डर गया उसका. आई वाज जस्ट थिंकिंग अबाउट हिज फेस व्हाइल ही वाज, यू नो, दैट पर्सन वाज ऑफरिंग दैट कॉकरोच टू हिम, फ्राइड कॉकरोचेस, ठीक है, यू कैन जस्ट थिंक ऑफ इट. वो पर्सन एंड ही वाज ऑफरिंग एंड ही इज टेलिंग नो, आई डोंट टेक. सो ही लेटर ऑन ही सेड, आई विल नेवर गो फॉर सच काइंड ऑफ ट्रिप्स, मुझे ये चाइनीज लोगों के साथ तो कभी भी मेरा ये मत रखो. दीस पीपल, चाइनीज पीपल एंड मेनी अदर प्लेस ऑल्सो, व्हाट दे डू इज दे टेक एनी एनिमल एंड दे ईट इट. कोई भी एनिमल लो, स्नेक ले लो, फ्रॉग ले लो, वन डिश इज देयर. व्हाट दे डू इज दे मेक अ होल, उसके अंदर वो फ्रॉग को डालते हैं, उसको सड़ाते हैं, उसका जो जूस निकलता है वो जूस को खाते हैं, ठीक है, वो ड्रिंक करते हैं वो जूस को. सो ये लेवल तक, सो दिस इज ऑल इन मोड ऑफ इग्नोरेंस. सो यू में से कैसे किसी को अच्छा लगता होगा, प्रभु जी इतना गंदा फूड है, इतना गंदा. अरे वो इग्नोरेंस में, इफ यू आर इन इग्नोरेंस यू विल लाइक दैट, ठीक है. आप इग्नोरेंस में है, सो आप देखिए ना, समबडी हु इज ड्रिंकिंग, हु इज ईटिंग नॉन वेजिटेरियन फूड, आप अंडरस्टैंड कर लीजिए आप इग्नोरेंस में है, तभी हमें वो अच्छा लगता है, नहीं तो नहीं. इफ यू कम इन मोड ऑफ गुडनेस, दैट फूड इटसेल्फ विल नॉट बी व्हाट वी से रिलिशेबल फॉर ऑल ऑफ यू. हमें लगेगा वो फूड अच्छा ही नहीं लगेगा हमको. सो ये सिर्फ मोड्स का ये खेल है पूरा. अगर हम लोग इग्नोरेंस में, तभी हम नॉन वेजिटेरियन फूड खा सकते हैं. आप में से कोई खाता होगा तो आप समझिए, इग्नोरेंस में तभी हम खा सकते हैं. अगर हम गुडनेस में चले गए, देन हमें वो फूड अच्छा ही नहीं लगेगा. यू डोंट हैव टू गिव इट अप, यू विल लूज द टेस्ट फॉर इट. So for some time you have to give up, otherwise हम फिर से ignorance में आ जाते, correct? For some time I will challenge you that you give it up for some time and you just focus on developing Shuddha Sattva. You focus on bhakti, only eat food of goodness and do it for few months and then you tell me whether you will feel attraction for non-vegetarian food or not. 110% you will lose the attraction for non-vegetarian food, you will lose the attraction for alcohol if at all, okay? You have this addiction. Yes. Yes. Mataji is telling me, hope we should not take birth again in China. Yes, we will not take. We don't want to take birth in this world again. Okay? That is what is a devotee's desire, is that this should be my last birth. Sometimes some devotees on birthday wishes, they tell that may this be your last birth. So koi, somebody who doesn't know philosophy, wo bolega, ye kya bol rahe, shrap de rahe kya mujhe? But लास्ट बर्थ यानी क्या, यू डोंट अगेन एंटर इन टू दिस साइकिल ऑफ बर्थ, ओल्ड एज, डिसीज, डेथ. इसमें मत अटको, इससे बाहर निकलो, ठीक है. यू गो बैक टू कृष्णा, देर वी एंजॉय, देर वी आर विदाउट दिस मटेरियल बॉडी, विदाउट द मिजरीज ऑफ दिस वर्ल्ड. ये सबसे बाहर, दूर. यहाँ पे कब तक मटेरियल वर्ल्ड में लात खाते रहेंगे, है ना, ऑल द टाइम एवरीवेयर, एजुकेशन से लेके तो जॉब, वर्क, फैमिली, डिसीज, प्रॉब्लम, ये सब चालू ही रहेगा एवरीवेयर. दिस मटेरियल वर्ल्ड इज एक्चुअली डेंजर, ठीक है. सो फूड इन मोड ऑफ गुडनेस कैसा है, पैशन कैसा है, इग्नोरेंस कैसा है. तो भगवदगीता में फूड के बारे में स्पेशल दिया है. और एक पर्सन है, उसने भगवदगीता क्या बोला है, उसने बोला भगवदगीता इज अ कुक बुक, ठीक है. ये वर्सेस को उसने अलग से निकाला, भगवदगीता इज अ कुक बुक करके सेलिब्रेट किया है, लोगों को बताया. सो लोग कुछ भी करते, दे टिल्ट फिलोसॉफी इन वट एवर वे, ऐसा जो भी है. सो गुडनेस का क्या है, पैशन का क्या है, इग्नोरेंस का क्या है. सो यू कैन जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस एंड जस्ट रीड इट लेटर ऑन.
या आप वर्सेस भी देख सकते हैं 17 चैप्टर में है। सो गुडनेस होलसम है, फूड जूसी है, फैटी प्लीजिंग है, ये खाने के बाद क्या मिलता है, लॉन्ग लाइफ, प्यूरिफाइंग स्ट्रेंथ, डिसीज फ्री, हैप्पीनेस, सेटिस्फैक्शन। मिल्क है, फ्रूट्स है, ये सब से सेटिस्फैक्शन मिलता है, और जो भी फूड हम बनाते हैं घर पे, चपाती सब्जी, ये सब गुडनेस मिलेगी। सब्जी में भी अब हम क्या, कोई सब्जी है अगर हमने उसमें बहुत मसाला तीखा वगैरह कर दिया, वो पैशन में चला जाता है, ठीक है, सिंपल रखा, उसमें टेस्टी जूसी है, अच्छा है, तो वो गुडनेस में आ जाता है। तो थोड़ा से चीजों से अब डिफरेंस हमें समझ में आ सकता है उसमें थोड़ा बहुत। एग्जैक्टली अगर आपको चाहिए तो यू कैन कंसल्ट सम आयुर्वेदिक डॉक्टर, ही कैन क्लियरली टेल यू कौन सा गुडनेस, पैशन और इग्नोरेंस के फूड है, वो गाइड भी करेगा, ठीक है। हॉट, पंजन, ड्राई, बर्निंग, सॉल्टी, बिटर, सोर, ये सब के बारे में ना, इग्नोरेंस, पैशन और गुडनेस के बारे में एक चीज बहुत कॉमन है, आप ध्यान में रख सकते हैं, टू रिमेम्बर, गुडनेस के जो भी एक्टिविटीज है ना, स्टार्टिंग में भी उसमें हैप्पीनेस है और एंड में भी हैप्पीनेस है, एनी एक्टिविटी इन गुडनेस, यानी जो फूड है ना वो स्टार्टिंग में भी अच्छा लगता है, फ्रूट, मिल्क शेक्स, ये सब बहुत अच्छे लगते हैं ना, दे आर इन गुड हैप्पी पर्सन, हैप्पी इन द स्टार्टिंग एंड द हैप्पी एट द एंड ऑल्सो, क्योंकि उसका निगेटिव इफेक्ट नहीं होगा। बट द पर्सन हु इज इन मोड ऑफ पैशन, इसका स्टार्टिंग में भी हैप्पी हो सकता है, हम बोलेंगे कि हॉट है फूड, हॉट फूड मुझे बहुत अच्छा लगा, एकदम तीखा तीखा बर्निंग फूड थे, बर्निंग मजा आ गया, बर्निंग फूड, तो वो हैप्पीनेस जैसा, मगर उसका एंड हैप्पीनेस नहीं है, ठीक है, वो हमें बॉडी को प्रॉब्लम देंगे, इन नॉट शॉर्ट टर्म तो लॉन्ग टर्म में दे विल कॉज प्रॉब्लम टू बॉडी, एंड ऑल ऑफ अस नो अबाउट दैट, मेडिसिनल साइंस बताता है क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, हमें पता है। और इग्नोरेंस वाला वो नाइदर हैप्पी एट द बिगिनिंग नॉर हैप्पी एट द एंड, स्टार्टिंग में भी नहीं, लास्ट में भी नहीं, अनटचेबल थिंग, रेमिनेंट्स, झूठा खाना, चार चार दिन पड़ा हुआ, पांच पांच दिन पड़ा हुआ खाना खाना, ये सब, वो सब आ जाता है इग्नोरेंस में, ठीक है, इससे इन्फेक्शन, डिसीज होता है, कंटेमिनेशन होता है, एंड अर्ली डेथ, ये सब। सो कृष्णा इज डिस्क्राइबिंग ऑल दिस थिंग्स, यस, वी विल टेक एग्जांपल एट द एंड, यस, सो कृष्णा इज डिस्क्राइबिंग ऑल दिस थिंग्स इन भगवद गीता, व्हाई, बिकॉज दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग वी शुड इम्प्लीमेंट। हम ऐसे ये नहीं जी सकते, ऐसे नहीं बोल सकते हम लोग कि चलो जिंदगी जैसा है चलने दो, चार दिन की जिंदगी जो होता है होने दो, हम वैसे नहीं चल सकते, वी हैव टू अंडरस्टैंड हाउ गुडनेस, व्हाट इज हाउ द थिंग्स इन गुडनेस दे विल हेल्प अस टू ट्रांसेंड अप, सो वी हैव टू टेक केयर ऑफ दैट। जिनको नहीं पता है, ठीक है, इग्नोरेंस में है वो लोग अलग है, बट जिन्हें पता है, लाइक फॉर एग्जाम्पल, इफ यू, इफ समबडी नोज दैट स्मोकिंग इज डेंजरस फॉर हेल्थ बट स्टिल ही स्मोक्स, देन दैट इज प्रॉब्लम, करेक्ट। सो शुद्ध सत्व वाला जो फूड है वो बेस्ट है, एंड दैट इज प्रसाद, एंड एज जितेंद्र प्रभु आपका क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे आ जाता है, इफ इट इज प्रसाद देन इवन इफ यू ईट इट आफ्टर सम टाइम ऑल्सो, थोड़ा सा स्टेल हो गया, हाँ खराब हो जाता है, बिकॉज इट इज फूड ना, इट इज मैटर का कंपोजिशन है वो ना, मैंने वो है तो इस वर्ल्ड का ना, तो वो उसका फूड का प्रॉपर्टी है, मगर फूड के तीन चीजें होती है, ठीक है, तीन चीजें होती है फूड में, माधवाचार्य से मोस्टली, ठीक है, तीन चीजें, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, व्हाट आई एम गोइंग टू टेल इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, यू कैन नोट इट डाउन, दिस इज अ लाइफ टाइम थिंग, आप रिमेंबर कर सकते हैं। फूड में एक चीज होती है जो हमें क्या देता है, हमें उसका जो सॉलिड पार्ट होता है, एग्जैक्ट मुझे वर्ड नहीं याद है, लेकिन जो सॉलिड पार्ट है जो उसका, जैसे चपाती सब्जी जो दिख रहा है हमें ना, ये सॉलिड पार्ट है जो हमारे बॉडी में जाता है, ठीक है, जिसको हम च्यू करके लेते हैं, जो हमारे स्टमक का एक हंगर को मिटा रहा है, ठीक है, पेट भर रहा है। दूसरा है पार्ट विच इज गिविंग एनर्जी टू अस, ठीक है, वो डाइजेस्ट होता है तो उससे एनर्जी निकल रहा है ना फूड से, तो फूड के अंदर एनर्जी भी है, एंड दैट एनर्जी गोज विद इन अवर बॉडी एंड वी गेट एनर्जी फ्रॉम दैट फूड, करेक्ट। ये दो चीजें तो है, ये हमें पता है, सो दीज टू थिंग्स आर देयर इन प्रसाद एज वेल एज नॉन प्रसाद। प्रसाद इज समथिंग विच इज ऑफर्ड टू गॉड, ठीक है, प्रसाद एज वेल एज नॉन प्रसाद, दोनों में ये चीजें है, बट एक तीसरी चीज है, दैट इज एवरी फूड हैज इफेक्ट ऑन अवर कॉन्शियसनेस, ठीक है, हर फूड का हमारे कॉन्शियसनेस पे इफेक्ट होता है, एंड दैट कॉन्शियसनेस दैट इज आइदर सत्व, रज एंड तम, वो अफेक्ट करता है हमें, ठीक है, सो दैट कॉन्शियसनेस वाला जो पार्ट है वो पार्ट प्रसाद से चेंज हो जाता है, ठीक है। सो समबडी में से ये दिखने में, सामने जो आपको फूड दिख रहा है ये वैसा नॉर्मल भी होटल में भी मिल जाएगा, करेक्ट, बट दिस इज ऑफर्ड टू कृष्णा एंड इट हैज कॉन्शियसनेस, एंड एक्चुअली कॉन्शियसनेस स्टार्ट्स विद कुकिंग, ठीक है, इसीलिए कुकिंग हमने खुद ने करना चाहिए, अवर सेल्फ, अवर मदर, फैमिली मेंबर्स, हमने खुद ने बनाना चाहिए प्यार से और भगवान को ऑफर करना चाहिए, एंड दैट्स व्हाई पीपल समटाइम्स वी सी दैट पीपल डोंट ईट ओनियन,
गार्लिक है ना, ये चीजें कोई पूछता है क्यों, तो इसका बहुत शॉर्ट आंसर है कि कॉन्शियसनेस पे इफेक्ट क्या होता है। तो कॉन्शियसनेस पे इग्नोरेंस वाला या रजोगुण वाला, सत्व रजो तमोगुण होता है, इग्नोरेंस वाला या फिर हम बोलेंगे पैशन वाला जो होता है इफेक्ट होता है उसका, इसीलिए ओनियन एंड गार्लिक को भी कुछ लोग अवॉइड करते हैं। ठीक है, इट इज टू बी ऑल्सो अवॉइडेड, सो इट डिपेंड्स। बट ये जो फूड है, हम जो भी खाते हैं वो फूड हमें समझना चाहिए वो फूड का इफेक्ट क्या है ना। और नॉन वेजिटेरियन फूड है वो फूड में वो एनिमल को किल किया हुआ है, करेक्ट, तो एनिमल को किल किया है, सो वो डर, वो फियर, वो पेन, वो सब होता है। सो साइंटिस्ट हैव प्रूव्ड दैट पीपल जो नॉन वेजिटेरियन खाते हैं, जो स्लॉटर हाउस का फूड खाते हैं, दे बिकम वेरी फियरफुल इन देयर पर्सनल लाइफ, बहुत डरे हुए रहते हैं, सहमे हुए रहते हैं ऑल द टाइम, फियरफुल रहते हो, रेस्टलेस हो जाते हैं। ये सब क्यों? बिकॉज कॉन्शियसनेस पे इफेक्ट है ना, वो फूड का कॉन्शियसनेस भी है। सो एवरी फूड व्हाट वी से कंटेन्स कॉन्शियसनेस पार्ट आल्सो। नाउ आई डोंट नो हाउ साइंस कैन प्रूव दिस कॉन्शियसनेस, बट इट इज देयर एंड वी ऑल मस्ट हैव एक्सपीरियंस दिस व्हेन वी कम टू टेम्पल, और दोज ऑफ यू हैवंट कम टू टेम्पल, वील इन्वाइट ऑल ऑफ यू टू टेम्पल, वील बी वेरी हैप्पी टू इन्वाइट यू इन पुणे टेम्पल व्हेन यूर पॉसिबल। जैसे लॉकडाउन खत्म होता है तो हम आपको इन्वाइट करेंगे। आप जब टेम्पल में प्रसाद लेंगे तो आप देखेंगे टेम्पल के प्रसाद का इफेक्ट क्या है, ठीक है, और जो आप बाहर खाएंगे होटल में खाएंगे उसका इफेक्ट क्या है, उससे कॉन्शियसनेस पे क्या इफेक्ट होता है। बट वी हैव टू बी लिटिल बिट प्योर, देन वील अंडरस्टैंड। अगर बहुत गंदगी है पहले से, गंदगी में थोड़ा और गंदगी गया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, समझेगा ही नहीं, हाँ क्या हो रहा है, कुछ तो फर्क नहीं पड़ा प्रभु जी, तो हम रोज ही खा रहे हैं बाहर, रोज ही हम लोग ऐसा खा रहे हैं, ठीक है, तो उससे इफेक्ट नहीं समझेगा। बट वेन वी आर प्योर, ठीक है, फॉर अ लॉन्ग टाइम एंड देन वी इंट्रोड्यूस समथिंग इम्प्योर, इमीजिएटली विल अंडरस्टैंड, इमीजिएटली, ठीक है। तो शुद्ध सत्व जो गुण है दैट इज प्रसाद, तो प्रसाद गोज अबाउ गुडनेस, ठीक है। तो वेजिटेरियन जो बोलेंगे फूड वो गुडनेस में आ जाता है, उसमें वेजिटेरियन में यानी स्पेसिफिक फूड आइटम्स वो गुडनेस में, लेकिन वही अगर ऑफर करते हैं हम भगवान को तो वो शुद्ध सत्व में आ जाएगा। तो आपको अगर ये मंचूरियन और ये सब भी ऑफर करना है, ऑल्दो दैट इज इन पैशन, ठीक है, बट इट बिकम शुद्ध सत्व, सो डिवोटीज कैन एंजॉय दैट ऑल्सो, ठीक है। इफ यू लाइक मंचूरियन एंड नूडल्स, ओके, ऑफर इट टू कृष्णा, ठीक है, मेक इट एंड ऑफर इट टू कृष्णा, दैट विल बिकम शुद्ध सत्व, दैट विल बिकम प्रसाद एंड देन यू कैन एंजॉय, ठीक है। देन यज्ञ ऑफ सैक्रीफाइसेस, दैट सैक्रीफाइस, ठीक है, कृष्ण बता रहे हैं, दैट सैक्रीफाइस विच इज परफॉर्म अकॉर्डिंग टू ड्यूटी एंड टू स्क्रिप्चरल रूल्स, वो सैक्रीफाइस जो ड्यूटी से किया जाता है, स्क्रिप्चरल रूल्स के हिसाब से किया जाता है, विथ नो एक्सपेक्टेशन ऑफ रिवार्ड, इज इन गुडनेस, ठीक है, हम गुडनेस वाले देख रहे हैं, तो प्रसाद है। अभी जो सैक्रीफाइसेस जो आप तपस्या कर रहे हैं, सैक्रीफाइस नहीं, सैक्रीफाइस को यज्ञ, यज्ञ, ठीक है, सैक्रीफाइस इज यज्ञ। सो यज्ञ को सैक्रीफाइस क्यों बोलते हैं, यज्ञ, ठीक है, यज्ञ को सैक्रीफाइस क्यों बोलते हैं, सैक्रीफाइस को यज्ञ क्यों बोलते हैं, बिकॉज यज्ञ में वॉट वी आर गिविंग इज वी आर गिविंग आहुति इन यज्ञ, ठीक है, हम उसमें कुछ देते हैं, सो we are giving grains, food material, our consciousness, हम उसके लिए time देते हैं, energy दे रहे हैं, so ये सब चीजें हम क्या कर रहे हैं, यज्ञ में डाल रहे हैं, and that is going to Vishnu, because यज्ञ जो है that is called as mouth of Lord Vishnu, ठीक है, so वो यज्ञ वैसा जा रहे हैं, so एक यज्ञ जो हम ऐसे यज्ञ करते हैं, लेकिन एक यज्ञ कौन सा है, जप यज्ञ, कृष्णा tells, ठीक है, in 10th chapter we have seen, कृष्णा tells among the yajna I am जप यज्ञ, that is chanting of the holy names is also yagya, that is also yagya, why, because we are giving here also, we are giving our consciousness, our what we say, attention we are giving, our time we are giving, focus we are giving, we are using our tongue, our senses, ear senses use kar rahe hain hum log, so ye sab bhi us japa yagya mein ja raha hai, that is going towards krishna, so krishna bol rahe hain duty ke hisab se chahiye yagya, so hum aap bolenge kabhi main chanting karunga kabhi nahi karunga, duty ke hisab se it should be daily, ठीक है, आप बोलेंगे मैं ये मंत्र करूंगा वो मंत्र करूंगा ओम ह्रीम क्लीम चामुंडा ये सब मंत्र करूंगा, नहीं, दैट इज शुड बी अकॉर्डिंग टू स्क्रिप्चरल रूल्स, ठीक है, एंड आप बोलेंगे ठीक है मैं हरे कृष्ण महामंत्र करूंगा, वेदास में दिया हुआ है, ओके मैं करूंगा, बट मैं उससे क्या मांगूंगा, सो मैं मुझे पैसा चाहिए, मुझे चाहिए वो चाहिए, तो कृष्ण इज टेलिंग नो एक्सपेक्टेशन ऑफ रिवॉर्ड, नहीं चाहिए, देन इट इज गुडनेस, गुडनेस वाला रिवॉर्ड के पीछे नहीं पड़ता, ड्यूटी एंड स्क्रिप्चर के हिसाब से कर रहे हैं, ठीक है, दैट कृष्ण इज एक्सप्लेनिंग क्लियरली बता रहे, ठीक है। फिर बट द सैक्रीफाइस परफॉर्म फॉर सम मटेरियल एंड, अगर कोई सैक्रीफाइस करता है बोलेंगे प्रभु जी हमसे तो नहीं होता, हम तो सैक्रीफाइस कुछ करेंगे तो उससे कुछ तो कुछ एक्सपेक्टेशन रखेंगे ही, देन दैट इज इन पैशन प्रभु जी, वो पैशन में है फिर, ठीक है, अगर हम सैक्रीफाइस कुछ इसके लिए कर रहे हैं फॉर सम मटेरियल एंड और मटेरियल बेनिफिट,
ठीक है, परफॉर्म स्पॉन्टेनियसली होगा, मे बी आई डोंट नो, सो आउट ऑफ प्राइड, स्पॉन्टेनियसली आउट ऑफ प्राइड अपने मन से कुछ भी कर लिया प्राइड के, सिर्फ बताने के लिए लोगों को। बहुत सारे बड़े बड़े लोग आजकल है ना भागवत कथा रखते हैं, भागवत कथा तो एटलीस्ट लॉर्ड का ग्लोरिफिकेशन है, अगर अच्छा कोई सेंट है तो ठीक है, लेकिन कुछ भी दे विल कीप यज्ञास एंड दे विल कीप समथिंग विच इज लाइक जस्ट फॉर शो ऑफ, देन दैट इज इन मोड ऑफ पैशन, कृष्ण बोले। और पैशन में है तो वो क्या करेगा, वो पर्सन ऊपर जाएगा क्या, नहीं, वो वहीं पर रहेगा, इसी वर्ल्ड में ही विल टेक अनदर बर्थ, ठीक है, वो ऊपर नहीं जाने वाला है, कृष्ण ने पहले ही क्लियर कर दिया 14 चैप्टर में हमें, ठीक है। फिर अभी इग्नोरेंस वाला तो और डेंजर है, क्या है, एनी सैक्रिफाइस परफॉर्म्ड विदाउट रिगार्ड फॉर द डायरेक्शन ऑफ स्क्रिप्चर, स्क्रिप्चर से कुछ लेना देना ही नहीं है। पैशन वाले ने तो भी स्क्रिप्चर के हिसाब से यज्ञ किया, लेकिन खुद के प्राइड के लिए किया, कुछ तो उसको पैसा चाहिए, चाहे वो चाहे उसके लिए किया, वो पैशन है इसलिए वो इसी वर्ल्ड में रहेगा, उसको पैसा मिल सकता है इसी वर्ल्ड में रहेगा, लेकिन मगर जो इग्नोरेंस वाला है वो स्क्रिप्चर्स के बारे में नहीं सोचेगा। विदाउट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्पिरिचुअल फूड, कोई फूड नहीं, कुछ नहीं डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, विदाउट चैंटिंग ऑफ वैदिक हिम्स, वैदिक मंत्रास भी नहीं, नो रेमुनरेशन टू प्रीस्ट, कोई प्रीस्ट नहीं है उसको रेमुनरेशन नहीं है कुछ, उसको चैरिटी नहीं है प्रीस्ट को कुछ भी, एंड विदाउट फेथ, इसको बोलेंगे इग्नोरेंस, चैरिटी इन मोड ऑफ इग्नोरेंस, तो आपको ये पता, सैक्रिफाइस इन मोड ऑफ इग्नोरेंस, तो ये एग्जाम्पल पता है, यहाँ पे जो फोटो दिया है दिस इज भस्मासुर, ठीक है, ये भस्मासुर क्या कर रहा था पता है, यज्ञ कर रहा था शिव जी को प्रसन्न करने के लिए, और उस यज्ञ में क्या कर रहा था, वो खुद का मांस, ठीक है, हिज ओन फ्लेश ही वॉज पुटिंग इन दैट यज्ञ फॉर गेटिंग बेनेडिक्शन फ्रॉम लॉर्ड शिवा। लॉर्ड शिवा आगे बोले क्या कर रहे तू, ठीक है, खुद का मांस डाल रहे उसमें, फ्लेश डाल रहे, अघोरी तपस्या, दैट इज इग्नोरेंस वाला पार्ट। तो वो भस्मासुर वैसे कर रहा है, तो लॉर्ड शिवा बोले क्या कर रहा है तू, व्हाट डू यू वांट, तो वो बोला कि आर यू प्लीज्ड विद मी, बोले हाँ, तो बोले फिर मुझे ऐसा दो, बोले कि दैट आई शुड नेवर, नहीं आई हुएर्स हेड आई पुट माय हैंड लाइक दिस ही शुड इमीडिएटली बिकम एशेस, टर्न टू एशेस, भस्म हो जाना चाहिए। तो शिवजी बोले ये क्या मांग रहे हो तुम, ठीक है, यू शुड आस्क फॉर समथिंग फॉर बेनिफिट ऑफ सोसाइटी, बेनिफिट ऑफ अदर्स, ये सब पूछना चाहिए, खुद के बेनिफिट के लिए कुछ मांगो, ये क्या दूसरों को मारने वाला। वो बोले मुझे यही चाहिए, तो शिवजी बोले ठीक है बाबा देना, क्योंकि शिवजी हैव टू गिव, बिकॉज वो उनका नेचर है, आशुतोष है ना, उनका स्वभाव भी वैसा है, तो ही हैज दैट ड्यूटी ऑल्सो, ही इज महादेव टॉप मोस्ट ऑफ ऑल देवताज, तो उनका वो नेचर, उनका स्वभाव है, एंड ही हैज टू गिव दैट, वो उनका ड्यूटी भी है। So, कोई अगर तपस्या करता है तो उनको देना ही पड़ता है, तो ही गेव हिम, एंड देन लेटर ऑन व्हाट ही डिड वाज ही रैन बिहाइंड, यस भोलेनाथ, सो ही रैन बिहाइंड शिवजी ओनली, और बोला कि मुझे पार्वती चाहिए, पार्वती, और मैं अभी शिवजी के सर पे ही हाथ रखता हूँ और शिवजी को ही खत्म कर देता हूँ, एंड ही वॉन्टेड टू डू दैट, देन लेटर ऑन लॉर्ड विष्णु हैड टू कम, फिर वो मिलके उन्होंने, विष्णु जी ने उसको क्या बोला, एक बच्चा बन के आए, बोले तूने क्या हुआ, तो बोले क्यों भाग रहा है शिवजी के पीछे, तो बोले मुझे शिवजी को खत्म करना है, तो विष्णु बोले अरे लेकिन तुझे किसने बोला तेरे हाथ रखने से खत्म हो जाएंगे, तो बोले नहीं शिवजी ने मुझे वरदान दिया, देन लॉर्ड विष्णु स्टार्ट स्माइलिंग सेइंग नो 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 ये तुझे फूल बनाया है, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो बोले नहीं नहीं ऐसा है नहीं, बोले कुछ भी नहीं, तुझे फूल बनाया, बोले तू किसी के भी सर पे हाथ रख कुछ नहीं होने वाला, तो बोलते नहीं ऐसा नहीं, बोले ठीक है तेरे सर पे हाथ रख के देख, तो उसने जैसे ऐसे सर पे हाथ रख के देख लिया, एंड देन इमीडिएटली He became ashes, turned to ashes. So, इस तरह के sacrifices ignorance वाले करते हैं. Even Ravan is also doing correct. Ravan अपना गला काट के डाल रहा था, ठीक है, एक दो तीन चार ऐसे डालता गया, ऐसे करता रहा बार बार, तो उसको ये गला आ जाता था, फिर वापिस डालता था, ऐसे तपस्या कर रहा था रावण. So, ये हो गया, सब ignorance वाला worship है वो. ऐसे लोग नीचे जाते, ऊपर नहीं जाते, नीचे जाते, तप करके भी, इतना यज्ञ करके भी नीचे जाएगा. Now, Krishna is telling about austerity. Austerity अलग अलग modes में, ठीक है, सो कृष्ण इज टेलिंग ऑस्टेरिटी ऑफ, पहले बॉडी का ऑस्टेरिटी, बॉडी माइंड का ऑस्टेरिटी, वर्ड्स का ऑस्टेरिटी बता रहे. सो कृष्ण इज टेलिंग ऑस्टेरिटी ऑफ बॉडी क्या है, ऑस्टेरिटी समझते हैं आपको, तप, ठीक है, कौन से तप, बॉडी के लिए तप कौन सा है, सो बॉडी के लिए कौन सा तप है, तो वर्शिप ऑफ सुप्रीम लॉर्ड, ठीक है, ब्राह्मणास एंड सुपीरियर लाइक मदर फादर, इन सब का क्या वर्शिप, दैट इज तप. फिर सेकेंड क्लीनलीनेस, थर्ड सिंप्लिसिटी, फोर्थ सेलिबसी, एंड फाइव नॉन वायलेंस. ये है ऑस्टेरिटीज बॉडी के लिए, ठीक है, बॉडी के ऑस्टेरिटीज कौन से है, तो ये ऑस्टेरिटीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये सब. फर्स्ट इज वर्शिप करना सुप्रीम लॉर्ड को, ब्राह्मणस को, गुरु को, अपने मदर फादर को, ठीक है, ये तो आचार्य, आचार्यस को वर्शिप करना, ठीक है, अपने बड़ों को वर्शिप करना. देन क्लीनलीनेस, ये एक
austerity hai body ka, to keep oneself clean, to keep the surroundings clean, to keep your heart clean. Simplicity, to live simple, is also austerity. Very difficult to live simple in this world nowadays. And celibate rehna, celibacy, okay? Brahmacharya palan karna, and non-violence rakhna. Yes, these are all austerities of body, Krishna is telling. Then, थ्री मोड के लोगों के कंडक्ट कैसा है वो हम देखेंगे. तो फर्स्ट जस्ट मिनट, इसके बाद वाला स्लाइड कौन सा है? ऑस्टेरिटी ऑफ स्पीच. अच्छा हाँ, तो ऑस्टेरिटी ऑफ बॉडी में अलग अलग मोड्स के लोग क्या क्या करते हैं. तो गुडनेस है, वो क्या करते हैं, तो वो रिस्पेक्ट और वर्शिप एज अ ड्यूटी करते हैं. ठीक है, अपने पेरेंट्स को रिस्पेक्ट करेंगे, गुरु को रिस्पेक्ट करेंगे, तो वो रिस्पेक्ट कैसे करते हैं, एज अ ड्यूटी रिस्पेक्ट करते हैं. ठीक है, जो गुडनेस पे है वो. जो पैशन में है वो सेल्फिश मोटिव के लिए किसी को रिस्पेक्ट करते, उसके पैसा मिल रहा है तो उसको वर्शिप रिस्पेक्ट करूंगा. ठीक है, या सेल्फ ग्लोरिफिकेशन के लिए, ये सब उनके मन में होता है इसीलिए करते हैं वो. एंड इग्नोरेंस, सेल्फ टॉर्चर टू गेट पावर्स टू डिस्ट्रॉय अदर्स. इग्नोरेंस वाले, उनको पावर चाहिए होते हैं, तो ये तांत्रिक वगैरह ये सब होते हैं, ये सब इग्नोरेंस में है. फिर ऑस्टेरिटी ऑफ स्पीच, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है. अनुद्वेग करम वाक्यम सत्यम प्रियम हितम चयत स्वाध्याय अभ्यासनम चैव वांग्मय तप उच्चते. कृष्णा इज टेलिंग ऑस्टेरिटी ऑफ स्पीच क्या है. एक्चुअल हमें स्पीच में कहां ऑस्टेरिटी करना चाहिए, तो स्पीकिंग ट्रूथफुल बेनिफिशियरी एंड अवॉइडिंग स्पीच दैट ऑफेंड्स और रिसाइटिंग वेदास, ये भी है. इसीलिए हमने अभी जो लेवल टू है उसमें श्लोका रिसाइटेशन अलग से रहेगा ना, तो वो रिसाइट करना, दैट इज ऑस्टेरिटी ऑफ स्पीच. ठीक है, सो हमें स्पीच का ऑस्टेरिटी क्या करना चाहिए. तो कोई तपस्या करना चाहता है तो ये तपस्या करना चाहिए. एक तो बॉडी का तपस्या जो देखा हमने वो था, ठीक है, अभी ये ट्रूथफुल बोलना, बेनिफिशियल बोलना और दूसरों को बुरा न लगे ऐसा, सत्यम प्रियम और हितम ऐसा बोलना है. ठीक है, तो ऐसा नहीं बोलना है कि जो किसी को द्वेगा अनुद्वेगम, किसी को दुख पहुंचाए, ऐसे ऑफेंड करे किसको, ऐसे टाइप का नहीं बोलना है. तो ये है ऑस्टेरिटी ऑफ स्पीच. सो वंस सोक्रेटिस वाज देयर, वन पर्सन केम टू सोक्रेटिस, आई वांट टू टेल यू समथिंग अबाउट हिम, वो सम अदर पर्सन. सोक्रेटिस बोले ठीक है ठीक है, रुक, बोलने के पहले फर्स्ट ऑफ ऑल टेल मी व्हाट एवर यू आर टेलिंग इज इट ट्रू, सत्य है क्या, ट्रू है क्या. तो वो बोले एक्चुअली आई डोंट नो, आई केम टू नो फ्रॉम माई नेबर. ओके ओके ठीक है, फिर ठीक है, ओके चलो, नहीं है ट्रूथ पता नहीं, यू डोंट नो, ओके. देन बेनिफिशियल, वो मेरे लिए बेनिफिशियल है क्या जो तू बताने वाला है. तो ये बोला आई डोंट नो एग्जैक्टली, आई डोंट थिंक इट इज बेनिफिशियल फॉर यू. तो वो बोले फिर क्यों बता रहा है मुझे, है ना. अच्छा, ये किसी के अच्छे के, किसी के बारे में अच्छा ही है क्या. नहीं नहीं बोले, उसके बारे में कुछ बुरा बताना है. तो सोक्रेटिस बोलता है तो फिर मुझे क्यों बता रहा है. ठीक है, अगर कोई किसी के बारे में बेनिफिशियल है चीज, ट्रूथफुल है, सही चीज, सत्य है, अगर तुझे कंफर्म पता है, इफ इट इज बेनिफिशियल फॉर सम फॉर मी, ठीक है, एंड इफ इट इज गुड अबाउट अदर्स, देन यू टेल मी, अदरवाइज डोंट टेल मी, आई डोंट हैव टाइम टू हियर यू. एक्चुअली इस तरह हमें होना चाहिए, वी शुड नॉट स्पीक एनीथिंग एंड एवरीथिंग. ठीक है, दैट इज ऑस्टेरिटी ऑफ स्पीच. तो थ्री मोड्स में स्पीच कैसा होता है, जो डिवोटी होते हैं वो क्या बोलता है, उसका वो जो बोलता है, हिज स्पीच इज ट्रूथ, वो ट्रूथ बोलेगा डिवोटी, सत्य बोलेगा, प्लीजिंग बोलेगा एंड beneficial bolega. So one who is good mode of goodness, he will always speak like that. Otherwise, he will keep. That is only mon. ठीक है, इसी को हम मौन बोलेंगे. मौन यानी वो ग्राम्य वार्ता, ग्राम्य कथा, he will not engage in all these things. ग्राम्य कथा, ग्राम्य वार्ता, इधर की उधर, ठीक है, यहाँ की वहां, gossip, yes, प्रजल्पा, ये सब he will not go for that. Passion, manipulative, political. पॉलिटिक्स, ठीक है, गॉसिप करना, मैनिपुलेटिव, सेल्फिश नीड के अगेंस्ट बोलना. फिर इग्नोरेंस, झूठ बोलना, दूसरों को बुरा लगे ऐसा बोलना, दूसरों को दुखाना, ये सब चीजें इग्नोरेंस में. सो इस तरह से स्पीच है. एंड देन ऑस्टेरिटी ऑफ माइंड, माइंड का ऑस्टेरिटी काय में, ठीक है, माइंड को अगर आपको ऑस्टेरिटी करना है, माइंड का ऑस्टेरिटी, सो इट इज इन व्हाट. सो मन प्रसाद सौम्यत्वम, द सीरिनिटी, सिंप्लिसिटी, ग्रेविटी, सेल्फ कंट्रोल and purity of thought are the austerities of mind. अपने आप को mind का purity रखना. अब ये picture जो है, ये picture किसका है, तो यहाँ पर ये Shukdev Goswami है, ये जो यहाँ पर personality है, this is Shukdev Goswami. So Shukdev Goswami, when he was 16 year old, ठीक है, when he was actually in the womb of his mother, ठीक है, वो mother के womb से बाहर ही नहीं निकले,
बाहर नहीं निकले मदर के वूम से 16 इयर्स तक, भागवतम में आता है स्टोरी, 16 साल तक वो अंदर ही थे. ही डिड नॉट वांट टू कम आउट बिकॉज ही वॉज क्या बोल सकते हैं हमको, नित्य सिद्ध, दैट मीन्स बाय बर्थ ओनली सिद्ध, ठीक है, बर्थ से ही सिद्ध है. तो वो ही सेड मैं बाहर आके बाहर के वर्ल्ड में आने ही नहीं चाहता, जहां पे इतना पॉलिटिक्स है, ये है प्रॉब्लम है, ये सब वर्ल्ड में जहां पे भटकता है, जहां पे स्पिरिचुअल ये नहीं है, मैं वहां आना ही नहीं चाहता. बट उनको फिर रिक्वेस्ट किया, फोर्स किया, जो भी है, देन ही केम आउट ऑफ वूम ऑफ मदर. ठीक है, तो एग्जैक्ट जैसे आते वैसे ही नहीं, नॉर्मल आते चिल्ड्रन वैसे नहीं, देर आर सम अदर वेज ऑल्सो. ही केम आउट, ठीक है, ही केम आउट एंड ही इमीजिएटली स्टार्टेड वॉकिंग विद नो क्लोथ, कुछ नहीं पहना, ही इमीजिएटली स्टार्टेड वॉकिंग आउट ऑफ होम. He was walking out of home, और वहाँ एक उनके पीछे उनके पिताजी भाग रहे थे, जो यहाँ पीछे दिख रहे हैं आपको व्यासदेव, यहाँ पर देखो व्यासदेव, his father. तो व्यासदेव started running behind him. तो ये वो वहाँ से he was going by a lake, एक lake के बाजू से जा रहे थे. तो वो lake में many girls they were taking bath, women they were taking bath, they were not having proper clothes and they were taking bath. So this person went from there. वो गर्ल्स ने दे डिड नॉट केयर, उन्होंने कुछ भी नहीं चेंज किया, डरे नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं किया. बट एज सून एज दिस व्यासदेव केम बिहाइंड बिहाइंड फ्रॉम बिहाइंड एंड ही स्टार्टेड कमिंग, सो दिस ऑल दिस गर्ल्स दे जस्ट व्हाटएवर क्लोथ्स दे कुड कैच एंड दे कॉट एंड दे कवर्ड देमसेल्व्स. तो व्यासदेव ने बोला, अरे वो मेरा, मैं बूढ़ा आदमी हूँ बाबा, वो मेरा यंग लड़का अभी यहाँ से गया है इतना आपके सामने से, तब आपने खुद को नहीं ढका और मेरे सामने क्यों ढक रहे. सो दोस गर्ल्स दे सेड, आपके बेटे को कुछ पहचान नहीं है, ठीक है, मेल कौन है, फीमेल कौन है, ही डजंट एक्चुअली हैव दिस डिफरेंशिएशन बिटवीन मेल फीमेल एंड इज वेरी प्योर. ठीक है, तो यहाँ पर ये बताया गया, ये माइंड का सीरिनिटी, माइंड को प्योर रखना, सिंप्लिसिटी, ग्रेविटी, ये सब सेल्फ कंट्रोल, खुद के ऊपर जो कंट्रोल है, योर चाइल्ड इज फुल्ली 100% सेल्फ कंट्रोल, वो बताते हैं वहां पर, तो वो देख के पता चल जाता है उनको. सो दिस आर ऑल ऑस्टेरिटीज ऑफ माइंड. I heard from some lectures that women have this power to understand whether a person is lusty or not. They can understand from by seeing the person. Okay, that special quality women have. When Prabhuji was telling in a lecture, I heard that. So women have that kind of, Krishna, God has given that property to women. So those girls, they could understand by seeing Shukdev Goswami that he doesn't have any concern about male, female, or sab kuch bhi nahi. Then mind. थ्री मोड्स में माइंड, तो गुडनेस वाला जो पर्सन है उसका माइंड कैसा है, सेटिस्फाइड है और कंटेंट है. ठीक है, जो पैशन में है वो डिससेटिस्फाइड है एंड ऑल द टाइम एंग्शियस, उसको और चाहिए, आई वांट मोर, आई वांट मोर, आई वांट मोर, आई वांट मोर. ठीक है, एंड जो इग्नोरेंस में ही इज टोटली बिविल्डर्ड, इल्यूजन, ऐसे लोग है ना दूसरों को खत्म करने के बारे में सोचते हैं, हार्मिंग वो टाइप का सोचते हैं, दे कैन नॉट थिंक पॉजिटिव अबाउट अदर्स. सो जस्ट बाय रीडिंग भगवद गीता वी विल एक्चुअली गेट सो मच नॉलेज which actually practical life nobody gives us. Now if we read Bhagavad Gita, now we are reading and we are coming in this what we say section, then we understand that मैं कितना सोच रहा था वो person के बारे में, that person is speaking such thing to me और ऐसा है, whole my day night whole years everything I have thought so much about that person, कि ये person इतना गंदा क्यों है, ये मेरे बारे में बुरा क्यों सोचता है, ये हरदम मेरा बुरा क्यों करता है, और मैं अपने मन में भी उसके लिए envy carry करता है ना. But when we come to these sections, we should understand that everybody is in different mode. Okay? That person might be in ignorance. He might be in passion. That's why he's jealous. Okay? So passion, ignorance, mein sab mein, and we should understand that I have to see what mode I am and I have to come up. So as a third person, we should introspect ourselves. Okay? Hame dekhna chahiye what our thoughts are. Hum kya kis type mein? Are we all the time dissatisfied, very anxious? Are we all the time bewildered, illusioned? कुछ भी थॉट, कुछ भी सोचते हैं, थिंकिंग बैड अबाउट अदर्स, देन यू शुड अंडरस्टैंड दैट वी आर इन आइदर पैशन और इग्नोरेंस, हमें वो समझ जाना चाहिए. So if we are reading Srila Prabhupada's books daily, when we come in contact with books, then actually we will not speak rubbish things. Okay, if we are chanting, then our mind will be peaceful, we will be satisfied, content. And then if we are thinking of Krishna,
then we don't want to think about others' bad behavior. वो हमें affect नहीं करेंगे. ये picture देख सकते हैं आप, ठीक है? हमें affect नहीं करेंगे. So जो empty mind है, वो बहुत noise करता है. Empty mind is devil's workshop, है ना? So वो noise करता है. But we have knowledge, then one will not enter into bad talks and other things. उसमें नहीं अटकेगा वो. Penance, अभी penance जो है, बहुत बड़े-बड़े तप करते हैं ना, तप, वो अलग-अलग मोड में है. तो goodness, पैशन और इग्नोरेंस का क्या क्या है? तो गुडनेस का पेनेंस है, करते ना, गुडनेस में भी पेनेंस करते ना लोग, दे आर डूइंग उपवास करते हैं, ठीक है? उपवास भी तपस्या ही है ना, बॉडी के लिए तपस्या करते हैं, बट दैट इज विथ फेथ, नो मटेरियल बेनिफिट एंड फॉर द सेक ऑफ सुप्रीम किया जाता है वो, दैट इज फॉर प्लीजिंग लॉर्ड. वी फास्ट ऑन जन्माष्टमी, वाई? फॉर प्लेजर ऑफ लॉर्ड. वी डू एकादशी, बहुत इंपॉर्टेंट है एकादशी इन अ पर्सन लाइफ. एटलीस्ट 15 डेज में एक बार आता है एकादशी. सो आप कोई भी व्रत, स्पेशली लेडीज, दे डू सो मेनी व्रत, संडे, मंडे, ट्यूजडे, वेनसडे, हर रोज का अलग अलग होता है. सैटरडे का शनिदेव का, फिर मंडे का और किसी का, शिव जी का, ऐसे अलग अलग, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, दे एवरी डे सम उपवास एंड समथिंग इज देयर. बट एक्चुअली वी शुड डू विथ फेथ एंड एक्चुअली विथ नॉलेज, ठीक है? नॉट फॉर मटेरियल बेनिफिट्स, एंड इट शुड बी फॉर द सेक ऑफ सुप्रीम लॉर्ड. And Ekadashi is that fast we should do every 15 days. Usme bhi kya hai? That is not so difficult to do because we can eat all the things other than grains. Vegetarian food, but other than grains, we can eat all these things. Okay? It pleases the Lord and helps in achieving the highest destination. Upar leke jata hai wo. But those who are in passion, wo tapasya karenge out of pride, batane ke liye, gaining respect, for honor, for worship. ऐसे लोग हैं, इनका तपस्या ना तो नॉट स्टेबल है और टेम्पररी है. उसका गेन टेम्पररी होगा. टेम्पररी उसको मिल भी गया कुछ, उनको वरदान मिल गया, पावर मिल गया, कुछ भी मिल गया सपोज, ठीक है? दैट इज टेम्पररी, लॉन्ग टर्म नहीं है वो. एंड इग्नोरेंस वाला तो पूरा फुलिशनेस में खुद को टॉर्चर करते हैं लोग, ऐसे तपस्या करते हैं. दे डिस्ट्रॉय और इंज्योर अदर्स, ये पूरा मैडनेस है एंड इट इज हार्मफुल टू अदर्स. इग्नोरेंस वाला बहुत डेंजर काम है. दैट्स व्हाई सोसाइटी में इग्नोरेंस को ऊपर लाना बहुत जरूरी है, ठीक है? चैरिटी अगेन बहुत क्लैरिटी आता है चैरिटी से. नाउ इफ वी आर डूइंग चैरिटी, यस वी विल टेक, वी विल डिस्कस. इफ वी आर डूइंग चैरिटी, वो चैरिटी कृष्णा क्या बोले, गुडनेस का चैरिटी क्या है वो बता रहे. तो गुडनेस में द चैरिटी विच इज गिवन आउट ऑफ ड्यूटी विदाउट एक्सपेक्टेशन ऑफ रिटर्न एट द प्रॉपर टाइम एंड प्लेस एंड टू अ वर्दी पर्सन, उसे बोलेंगे चैरिटी इन मोड ऑफ गुडनेस. आपको कोई रास्ते में आदमी मिल गया, ठीक है? और वो आदमी को देख के आपको लगा ठीक है इसको दे देता हूँ थोड़ा पैसा, आपने उसको दे दिया 1000 रुपए मेरी तरफ से. वो आदमी खुश हो गया, थैंक यू सर. जाके उसने क्या किया, 1000 रुपए में जाके दारू लिया, गुटखा लिया, सिगरेट लिया, बीड़ी लिया, ये सब ले रहा. तो क्या हो गया, यू हैव गॉट कर्मा, ठीक है? यू माइट बी थिंकिंग कि अरे मैंने तो चैरिटी किया बाबा, बट वो चैरिटी से आगे क्या हो रहा है, सो यू आर गेटिंग कर्मा फॉर दैट. So, आपने क्या कर लिया, आपने चैरिटी देके कर्मा गेन कर लिया. बट चैरिटी पीपल गिव, वन शुड गिव चैरिटी फॉर रिड्यूसिंग कर्मा, करेक्ट? एटलीस्ट रिड्यूसिंग कर्मा. बट हमने चैरिटी देके कर्मा गेन कर लिया. सो नाउ क्वेश्चंस बहुत आ सकते हैं यहाँ पर कि बोले फिर अभी गरीबों को नहीं देना, क्या क्या करना, ये सब करना, वो सब. सो वी शुड, दैट इज आवर प्रॉब्लम टू सी वेदर द पर्सन इज प्रॉपर और नॉट. इफ यू डोंट अंडरस्टैंड देन डोंट गिव मनी. हमें पता नहीं है प्रॉपर है या नहीं पर्सन, डोंट गिव मनी, गिव सम फूड, ठीक है? उससे कुछ आपको नहीं लगेगा कर्म. दैट्स व्हाई डिवोटीज कैरी सम फ्रूट्स विद देम, सम प्रसाद विद देम, व्हेनेवर दे आर इन ट्रेन और एनी टाइम. सो कोई बेगर आपको मांगता है तो उसको दो, ये देना चाहिए. माय स्पिरिचुअल मास्टर सेज, राधानाथ स्वामी जी, ही सेज दैट इफ यू डोंट गिव एनीथिंग टू अ बेगर, ही कम्स टू यू एंड आस्क्स, एंड इफ यू डोंट गिव, दैट मीन्स योर हार्ट इज लाइक स्टोन. आपका हार्ट स्टोन जैसा हो जाएगा, आज नहीं तो कल स्टोन जैसा हो जाएगा. आप बोलेंगे कि अरे मैं दूंगा प्रभु जी, तो फिर वो अगर दारू पीता है, सिगरेट पीता है तो क्या होगा, है ना? तो पाप लगेगा मुझे. बट हमारे खुद का कॉन्शियसनेस खराब हो रहा है ना, अगर हम देते नहीं तो कोई आ रहे मांग रहे हैं, हम उसको बोल रहे नहीं नहीं दूंगा, तो हमारा हार्ट हार्ड हो रहा है, करेक्ट? सो देन यू शुड गिव समथिंग टू दैट पर्सन. सो फ्रूट्स देना चाहिए, कुछ तो प्रसाद रखना चाहिए हमारे साथ में, या इफ यू डोंट हैव एनीथिंग यू कैरी सम कुकीज, बिस्किट्स, ठीक है? प्रसाद ये ऑफर करो, दे दो. बट वी शुड गिव समथिंग टू पीपल. दैट इज नॉट गिविंग इज नॉट करेक्ट, ठीक है? बट वी शुड गिव. बट चैरिटी देते टाइम हमें आउट ऑफ ड्यूटी देना चाहिए, एक्सपेक्टेशन नहीं चाहिए रिटर्न कुछ भी, एंड प्रॉपर टाइम प्लेस टू अ वर्दी पर्सन. दैट इज एक्चुअली इन गुडनेस, ठीक है? तो बेस्ट चैरिटी क्या है वो हमें समझना चाहिए. कोई चैरिटी दे देता है वो सही है क्या चैरिटी, वो भी देखना चाहिए ना. अगर आप बोलेंगे ब्लड डोनेशन, ठीक है? ब्लड डोनेशन अगेन अ कंसेप्ट,
बहुत डेंजर डेंजर कंसेप्ट हम लोग डिस्कस कर रहे हैं जहां पर गणपति वाला डिस्कस किया, ठीक है, ब्लड डोनेशन, अगेन हमारे माइंड में ब्लड डोनेशन, मेनी पीपल से रक्तदान, महादान, श्रेष्ठ दान, सब कुछ करेक्ट है, ठीक है, बट हुम यू आर गिविंग ब्लड, आपका ब्लड आप दे रहे हैं, वो ब्लड जा रहा है, और अगर वो ब्लड किसी अंडरवर्ल्ड डॉन को मिल गया तो वो मर रहा है अंडरवर्ल्ड डॉन, ठीक है, पुलिस का फायरिंग में, अभी आपके ब्लड से वो सेव हो गया दैट पर्सन, दैट पर्सन आफ्टरवर्ड्स ही कमिट्स मोर क्राइम, यू विल गेट कर्मा फॉर दैट। अब बोले अरे मैंने तो ब्लड दिया प्रभु जी, कोई यूज नहीं, यू हैव गिवन ब्लड बट यू विल गेट कर्मा फॉर दैट, सो यू हैव, वी शुड गिव ब्लड बट टू हूम, दैट वी शुड डिसाइड, ठीक है, अवर नियर ब्रदर, रिलेटिव, फ्रेंड्स, हूएवर वी नो दैट दिस इज अ गुड पर्सन, यू कैन गिव योर बॉडी, यू कैन गिव योर आईज, लंग्स, किडनी, सब दे दो, इफ द पर्सन इज, इफ फॉर अ प्योर डिवोटी, इफ यू गेट अ चांस टू गिव, ठीक है, फॉर प्योर डिवोटी, फॉर अ वेरी गुड पर्सन, इफ यू गेट अ चांस टू गिव, गिव एवरीथिंग, नो प्रॉब्लम, बट ऐसे ही चैरिटी करना टू एनी पर्सन, दैट इज नॉट इन मोड ऑफ गुडनेस, ठीक है, तो पैशन वाला जो चैरिटी वो कैसा होता है, पैशन वाले लोग क्या करते हैं, तो पैशन वाले लोग दे विल गिव चैरिटी इन एक्सपेक्टेशन ऑफ रिटर्न्स फॉर एंजॉयमेंट, ग्रजिंग मूड में चैरिटी देते कुछ लोग, ग्रजिंग मूड में, दैट इज ऑल्सो रॉन्ग फॉर एंजॉयमेंट, ये देखो ये आदमी चैरिटी दे रहा है और चैरिटी देते देते क्या कर रहा है, वो फोटो ले रहा है, सेल्फी ले रहा है, दैट इज नॉट इन गुडनेस, ठीक है, इग्नोरेंस वाला इम्प्योर प्लेस पे चैरिटी दे रहा है इसका चैरिटी क्या है, इग्नोरेंस का, तो वो अपने फ्रेंड को बोलेगा चल आज मैं तेरे को पिलाऊंगा, आज की पार्टी मेरी तरफ से, ठीक है, तो दैट इज इग्नोरेंस, वो चैरिटी हो गया ना, दैट इज ऑल्सो चैरिटी, की ही इज पेइंग फॉर द बिल ऑफ नॉन वेजिटेरियन फूड एंड बियर एंड वाइन और ये सब के लिए पे कर रहा है वो, मगर ये चैरिटी है कि ये हमें ऊपर ले जाएगा क्या, हमें सोचना चाहिए, सो एक्चुअली वी आर सो ब्लाइंड, भगवदगीता ओपन्स अवर आइज, पहले हम इतना ब्लाइंड थे कि हमें समझता भी नहीं था हम क्या कर रहे हैं, हम चैरिटी, हाँ चल किसी को खाना खिला दिया, और आप उसको नॉन वेजिटेरियन फूड खिला रहे हैं चैरिटी में, यू मे बी वेजिटेरियन, ठीक है, एंड यू आर गिविंग मनी फॉर देयर पार्टी ऑफ नॉन वेजिटेरियन, यू में से अरे मैं तो उनको खाना खिला, अरे बट वो एनिमल किल हो रहे हैं, यू आर गिविंग मनी फॉर दैट, सो यू विल गेट द सिंस, ठीक है, यू आर इक्वल कंट्रीब्यूटर टू किलिंग ऑफ दैट एनिमल, सो वी शुड अंडरस्टैंड, सो इम्प्रॉपर टाइम पे अनवर्दी पर्सन को देने वाला ये सब इग्नोरेंस वाला है, सो वी शुड ट्राई टू गो इन एटलीस्ट मूड ऑफ गुडनेस, ठीक है, मगर शुद्ध सत्व में चैरिटी क्या होता है, शुद्ध सत्व वाला चैरिटी क्या है, ये देखो ये पीछे वाला चैरिटी का ये फोटो रह गया, ये क्या बोल रहा है, हेल्प मी आई नीड मनी फॉर वीड, वीड यानी क्या होता है, सो ड्रग्स बोल रहा है वो, ठीक है, ड्रग्स के लिए चाहिए मुझे मनी, यानी वो इसलिए मांग रहा है, एंड पीपल गिव मनी ऑल्सो, ठीक है, ये हो गया इग्नोरेंस वाला, बट बेस्ट चैरिटी क्या है, शुद्ध सत्वों में चैरिटी क्या होता है, तो शुद्ध सत्वों में चैरिटी इज फॉर कृष्णा कॉन्शियसनेस और फॉर सर्विंग कृष्णा, दैट इज एक्चुअली चैरिटी, वंस देयर वाज फार्मर, वो क्या करता था, उसके उसके फ्लावर्स थे, फ्लावर्स ग्रो करता था, मार्केट में सेल करता था, तो जाते जाते टेम्पल के सामने एक बॉक्स रख के जाता था रोज, सो वो जो चैरिटी दे रहा है ये कृष्णा कॉन्शियस चैरिटी हो गया, अब अगर वो किसी फैमिली को दे रहा है, किसी के मैरिज में दे रहा है, वो सब अलग हो गया, बट ही इज गिविंग चैरिटी टू कृष्णा डायरेक्टली नाउ, यू मे बी पेइंग टू, आजकल बहुत आते हैं ना टीवी पे, इंटरनेट पे भी आई हैव सीन मेनी एडवर्टाइजमेंट्स आ जाते हैं, वो एडवर्टाइजमेंट आते हैं कि ये चाइल्ड सफर कर रहा है, वो पर्सन सफर कर रहा है, दे रिक्वायर मनी, ये रिक्वायर मनी, करेक्ट, सो यू मे गिव फॉर देम, दैट इज अप टू यू, ठीक है, बट चैरिटी गिवन टू टेम्पल, चैरिटी गिवन टू सर्विस ऑफ लॉर्ड, दैट इज हायर, बिकॉज कृष्णा एक्चुअली गिव्स यू मिलियंस टाइम्स मोर, ठीक है, श्रील प्रभुपाद कृष्ण बुक में लिखते हैं कि द लॉर्ड इज बेस्ट ऑफ ऑल बेनेडिक्शन, इफ समवन गिव्स समथिंग टू लॉर्ड ही इज नॉट द लूजर, ही इज द गेनर बाय मिलियंस ऑफ टाइम्स, सो सुदामा वो क्या देते हैं, तो सुदामा गिव्स वो सूखा पोहा वगैरह वो सब देते हैं, ठीक है, कृष्णा को, बट कृष्णा उसके अगेंस्ट क्या देते हैं उनको, सो व्हेन सुदामा गोज टू हिज हाउस अगेन, वो खुद के वाइफ को पहचान नहीं पाते, ठीक है, खुद के वाइफ को पहचान नहीं पाते, वाइफ पूरा सोने में, पूरा एकदम वो सिल्क एंड रोप्स और वो सब पहने होते हैं, एंड देन ही सीज हिज कुटिया, उसकी कुटिया पूरा पैलेशियल बंगला हो जाता है पूरा, सो कृष्णा गिव्स दैट मच, सो यू गिव लिटिल टू कृष्णा, कृष्णा गिव्स सो मच टू यू, सिमिलरली अगर हम शुद्ध सत्व में कोई चैरिटी करते हैं, ठीक है, वी आर गिविंग टू टेम्पल, वी आर गिविंग फॉर worship of Lord, we are giving for anything, there are many, so many different types of services we can give, so wo charity that takes us higher, that is included into, that comes into bhakti, humne dekha tha 12th chapter 8 se leke 8 9 10 11 12 jo verses hai na 12th chapter jahan humne dekha ki bhagwan bol rahe ye nahi to ye to karo ye nahi to ye to karo ye nahi to ye to karo humne dekhe the options wahan par krishna tells that if you cannot
do sadhana daily, then at least if you cannot do sadhana daily, then at least you worship, at least you engage your resources. If you're whatever you work, you engage something in my service, like that Krishna says. So this is also very important. We should do charity. So whatever, okay? It is not that it is you have to give lakhs of rupees or crores of rupees. Okay? If you have, suppose, 1 lakh rupees with you, okay? 1 lakh, agar aapka monthly income hai, what is the problem in giving 100 rupees in service of Lord? What is the problem? Correct? But actually, we don't know the importance of it. बिकॉज हम बॉडीली प्लेटफॉर्म पे सोचते हैं तो हमें इसका इंपॉर्टेंस नहीं पता है बट दिस 100 रुपीज और 1000 रुपीज और वट एवर दैट प्यूरिफाइज अवर होल मनी दैट प्यूरिफाइज अवर होल मनी दैट विल रिमूव ऑल द कर्मा फ्रॉम दैट मनी ऑल द कर्मा फ्रॉम दैट मनी दैट विल एक्चुअली बी एंगेज इन अवर वॉट यू से अवर नीड्स विल बी सेटिस्फाइड विद दैट मनी अदरवाइज इफ यू डोंट गिव मनी then it is like we are thief. Okay? Whatever in our karma, हम खुद के लिए utilize कर रहे हैं. So आपके karma में है 1 lakh rupees, आपने खुद के लिए utilize किए, karma खत्म. अगला karma क्या है? अगले life के लिए क्या है? अगले साल के लिए क्या है आपके लिए? आपका karma यहीं पे खत्म कर दिया ना, हम उसको आगे नहीं ले जा रहे. That's why earlier जो kings होते थे वो क्या करते थे, अपना karma positive pious activity बड़ा बढ़ा के रखते थे, बड़ा बढ़ा के. So they used to give so many cows in the charity. Daily morning they used to get up. ब्राह्मणस को चैरिटी दे दिया, काउस चैरिटी में दे दिया, सोना दिया चैरिटी में, ग्रेस दिया, ये सब करते थे ना. सो दैट करना, करना वाले आपने पता है करना कितने बड़े चैरिटी करते थे. सो ये सब क्यों करते थे, दे वांटेड टू कीप देयर पायस क्रेडिट का अकाउंट है वो फुल करना चाहते थे. ओके, यस. सो पायस क्रेडिट का अकाउंट है वो फुल रखना चाहते थे उसको, ठीक है. सो दैट इज ऑल्सो अप टू गुडनेस बोल सकते हम लोग. लेकिन वेन वी से सत्व गुना, then we want to do it for no expectations. I don't want anything, Krishna. I just want to serve you. Mere jo bhi hai I have with me, this is for your service. Maybe my words, time, energy, money, whatever I have that I want to utilize. Isiliye, whatever forms have been given to you, forms mein na, because some people want to give charity, they may think about giving charity, whatever. So us form mein ye bhi likha hai that सर्विस कर सकते हैं क्या आप कुछ, है ना. इफ यू कैनॉट गिव चैरिटी, यू आर सर्विस, यू वर्क फॉर कृष्णा. इफ यू कैनॉट डू इवन दैट, देन एटलीस्ट देर आर सम पॉइंट दैट एटलीस्ट कैन यू प्रे फॉर कृष्णा. सो इवन इफ यू प्रे फॉर डिवोटीज, प्रे दैट यू नो वी कैन बिल्ड सम टेम्पल फॉर लॉर्ड, प्रे दैट वी कैन डोनेट सम लक्ष्मी टू, वी कैन यूज मनी फॉर प्रिपेयरिंग फूड एंड गिव फूड टू पीपल, ठीक है, प्रसाद टू पीपल. सो बाय दिस ऑल्सो यू कैन सर्व. सो सर्विस को कोई लिमिट नहीं है, ठीक है. इफ somebody says you have to give 1 lakh rupees donation, then only you will become pure, then only Lord will become very merciful on you. That is not the case. Nowhere it is said. Okay, we should show Bhagavad Gita 12.8 to 12 तक verses बता सकते हैं आप, ठीक है. कृष्ण क्या बोल रहे हैं, topmost क्या बोल रहे हैं, फिर उसके बाद क्या क्या, ये सब चीजें हैं. So whatever we can engage ourselves, our money, our time, energy, we should utilize. That should be very important. That is, this is very important part charity में. Okay, and now the end part of the chapter, that is Krishna is telling enjoyer of everything. So Krishna is telling that from beginning of the creation, the 3 syllables Om Tat Sat have been used to indicate the supreme absolute truth. They were uttered by Brahmanas while chanting Vedic hymns during service and the satisfaction of the supreme. यानी कृष्ण क्या बोल रहे कि Om Tat Sat बोलो, यानी क्या बोलो, Om Tat Sat बोल के you give charity, Om Tat Sat बोल के you do everything. That means you, Om Tat Sat is like saying thank you to Krishna, ठीक है, saying thank you. आप जो भी कर रहे हैं, this is for your pleasure, whatever. करोमि यत्तत् सकलं परस्पै नारायणाय इति समर्पयामि, है ना, हम बोलते ना. So whatever I am doing, नारायणाय इति समर्पयामि. So that is what Om Tat Sat भगवान बोल रहे हैं, ठीक है. So transcendentalist undertake sacrifices, charity करते हैं, penance करते हैं, beginning with Om. Om से चालू करके वो बोलते हैं, ठीक है. Om means Vishnu, Om means the initiator, ठीक है, start है सबका. So Om से start करते हैं, कोई sacrifice, तपस्या, penance कुछ भी होता है. फिर one should perform sacrifice, penance and charity with the word Tat. The purpose of such transcendental activity is to get free from material entanglement. So it is for Vishnu, उससे मैं free हो जाऊंगा material entanglement से, ठीक है. तो Tat क्या describes, detached work, ठीक है. Om describes Vishnu, या it is for God. Tat describes detached work. ये जो कर रहा हूं मैं, that is
मैं इससे अटैच नहीं हूँ, आई एम डिटैच टू इट. एंड सत क्या बोलता है, सत इज एक्चुअली, सत मीन्स इटर्नल. सो इससे मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, आई वॉन्ट इटर्नल ट्रूथ. इलेक्ट्रिसिटी चला गया है, ठीक है, आई वॉन्ट इटर्नल ट्रूथ, इटर्नल हैप्पीनेस, आई वॉन्ट टू गो विथ कृष्ण, ठीक है, दैट इज वॉट इज एक्सपेक्टेशन. सो ओम तत्सत करना चाहिए, दैट मीन्स कृष्ण इज टेलिंग दैट वॉट एवर आई डू दैट शुड बी डन फॉर कृष्णास प्लेजर. मैं अपना कैमरा ऑफ करता हूँ. सो शुद्ध सत्व में एनीथिंग डन, दिस इज लास्ट वर्स ऑफ 17 चैप्टर, एनीथिंग डन एज सैक्रिफाइस चैरिटी और पेनेंस विदाउट फेथ इन द सुप्रीम. ठीक है, कृष्णा लास्ट में बोल रहे, कुछ भी ऐसा करेंगे, सैक्रिफाइस यज्ञ दान तप जो भी हम करेंगे विदाउट फेथ इन कृष्णा, वो इम्परमानेंट है, दैट इज इम्परमानेंट एंड इट इज कॉल्ड एज असत एंड इज यूजलेस बोथ इन दिस लाइफ एंड द नेक्स्ट. और क्या चाहिए, वट मोर प्रूफ वी वॉन्ट टू नॉट डू सच काइंड ऑफ एक्टिविटीज. ठीक है, बट स्टिल पीपल आर होपलेस यूजलेस बिकॉज दे हैवंट गॉन थ्रू भगवद गीता. कृष्णा इज टेलिंग कोई भी तप करो, कोई भी चैरिटी करो, कोई भी सेक्रीफाइस करो, वहां पे सुप्रीम को याद रखो, सुप्रीम को याद करके करो. नो दैट इट इज फॉर द पर्पज ऑफ प्लेजर ऑफ गॉड, वो समझ के करो. देन इट इज, अगर नहीं समझ वैसा नहीं करोगे तो वो असत है, अदरवाइज इज सत. सत यानी इटर्नल है, उसका बेनिफिट आपको इटर्नल, आपके सोल को बेनिफिट मिल रहा है. ठीक है, इटर्नल है. एंड अगर नहीं करोगे वैसा, देन इट इज यूजलेस बोथ इन दिस लाइफ एंड द नेक्स्ट. वो अगले लाइफ में भी आपको कुछ नहीं मिलेगा उससे, और इस लाइफ में भी कुछ भी नहीं मिलेगा. ठीक है, सो वी सॉ इनिशियली अबाउट फेथ. ठीक है, थ्री मोड्स के हिसाब से फेथ है. ऑस्टेरिटी, चैरिटी के फेथ भी देखे हमने. ऑस्टेरिटी फूड, सेक्रीफाइस, वर्शिप कैसा है ऑस्टेरिटी में, कंडक्ट कैसा है लोगों का, स्पीच कैसा है, माइंड कंट्रोल कैसा है, ये सब हमने देखा ऑस्टेरिटीज में. चैरिटी, चैरिटी अलग अलग लोगों की चैरिटी कैसे करते हैं, इग्नोरेंस वाला, पैशन वाला और गुडनेस वाला. गुडनेस वाला चैरिटी इंपॉर्टेंट है, एज ए ड्यूटी करता है. ठीक है, वर्दी पर्सन को प्रॉपर टाइम प्लेस पे देता है, दैट इज गुडनेस. ठीक है, गुडनेस वाला याद रख लो, अगर पैशन इग्नोरेंस वाला याद नहीं है तो गुडनेस वाला एटलीस्ट वी कैन रिमेंबर. एंड एंजॉयर, सो कृष्णा इज टेलिंग ओम तत्सत, दैट इज कृष्णा इज द एंजॉयर. सो डू द एक्टिविटीज फॉर हिम बाय रिमेंबरिंग हिम इन रिलेशन टू हिम, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. With this, we finish our chapter. That is that 17th chapter. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Okay. So tomorrow we will be having our 18th chapter. We'll be starting. I wanted to take a group photo of all of us. अभी आज तो नहीं possible है. कल लेंगे हम लोग. We'll take tomorrow. So tomorrow we'll start cameras and we'll take a group photo, क्योंकि हमारा कल का 18 session है, last का, तो एक group photo बनता है हमारे इसका. ठीक है, हम लेंगे एक photo रखेंगे, that we can keep, I'll send it to all so that they can keep it as a memory, because almost all of you are coming for from the first day. ठीक है, सारे भगवत के सारे sessions को आए आप लोग, so हम उसका एक ये रखेंगे photo, we'll keep together. Okay, so questions, just a minute, एक एक. If prasad becomes stale, so this I answered. If prasad is prasad, ठीक है, even if it becomes stale, उसका consciousness पे कोई effect नहीं होगा. Body पे effect, अगर सड़ा हुआ कोई चीज है body पे effect उसका हो सकता है. क्यों? क्योंकि that is food, उसका food का property है. But उसका consciousness पे effect कभी भी गलत नहीं हो सकता. ठीक है, तो जगन्नाथपुरी में जो प्रसाद है, जगन्नाथपुरी में कई दिन तक भी प्रसाद रखा जाता है. ठीक है, इफ यू सी द ग्रेन्स ऑफ जगन्नाथपुरी, डिवोटीज कीप द राइस, उसको सुखा के रखते हैं अपने साथ साल भर. एंड एकादशी का फास्ट वो ग्रेन से ब्रेक करते हैं, जगन्नाथ जी के प्रसाद से. सो वो कितने महीने, कितने साल से वो वैसा ग्रेन उसको रखा जाता है, बट दैट इज प्योर, कंसिडर टू बी प्योर, बिकॉज वो शुद्ध सत्व में. तो प्रसाद बिकम्स एक्चुअली, प्रसाद इज कृष्णा. वेन वी ऑफर इट टू कृष्णा, इट बिकम्स कृष्णाइज्ड, करेक्ट, वो कृष्णा हो जाता है. दैट बिकम्स, इट इज नॉट डिफरेंट देन कृष्णा नाउ. So when we eat it, we get nourishment, we get Krishna. So we advance by eating prasad. So how it will come into mode of ignorance, okay? Mode of passion. It is not even in goodness, it is in sattva, shuddha sattva, okay? It is not even in this. Okay, next. Okay.
Okay, Radhika Mataji, we donate our body parts after death and we don't have control over whom we give it to. So we should decide. That is one's personal decision what we have to do about that. Okay, whether we want to donate or we don't want to donate, what we should do. Yes, we have to think about that. If at all, whatever your consciousness is there, if it is given for devotee, for some person who you know or whatever, then it is okay. But otherwise, we don't know whom the person is, what he will do with that. So it is not clear. And shastrically, I don't know what is the exact thing that we should give it or not give it, but we should see the after effects can be whatever they may be effects. Okay. Then Swami Vivekanand preached monotheism of Vedanta. Is monotheism and all? Yes, ek hai monotheistic hai, polytheistic hai. Hum log monotheism bhi nahi hai, polytheism nahi hai. Monotheism bol sakte hai ek angle se, but there are supreme is not one. Okay. The Supreme Lord, He distributes Himself in various incarnations. ठीक है, बहुत सारे अलग अलग incarnation में divide हुए. So He has various forms. Like we don't just worship one form. We have Krishna, we have Radharani, we have Chaitanya Mahaprabhu, we have Balram ji, we have Ram, Lord Ram. फिर we have Narasimha Dev. ये सब है ना, all these things. So actually जो current जो ये लोग है, क्या कहते हैं, current फिलोसॉफर्स, या फिर हम बोलेंगे जो क्रिश्चियन फिलोसॉफर्स, दे आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड कि कैसे एक ही गॉड इतने सारे अलग अलग इसमें कैसे हो गया. बट दैट गॉड फॉर हिज प्लेजर, ही इज अ पर्सनैलिटी, फॉर हिज प्लेजर ही कम्स इन डिफरेंट वेज. ठीक है, एंड व्हेन ही कम्स इन डिफरेंट वेज, डिफरेंट फॉर्म्स, एज फॉर द प्लेजर ऑफ हिज डिवोटीज, फॉर परफॉर्मिंग पास्ट टाइम्स, देन वी कैन वर्शिप हिम इन ऑल दोस फॉर्म्स. सो अलग अलग फॉर्म में आ जाते वो. ओके, जस्ट अ मिनट, आ गया इलेक्ट्रिसिटी. ठीक है, देन अनदर, क्रीमेशन, बर्न करना बॉडी को. ठीक है, दैट इज एक्चुअली द टोल्ड, बिकॉज जो बॉडी है, व्हेन सोल कम्स आउट ऑफ बॉडी, देन द सोल शुड नॉट गेट अगेन अटैच टू द बॉडी. वो बॉडी को अटैच होता है ना, तो वहां से जाता नहीं आगे, ही डजंट मूव अहेड. तो इसीलिए क्या करते हैं, मरने के बाद इमीजिएटली वो बॉडी को बर्न कर देना चाहिए. बर्न कर दिया तो क्या हो गया, सोल का सारा अटैचमेंट खत्म हो जाता है. अब क्या करेगा, है ना, देन ही गोज अहेड ऑन हिज पाथ. ठीक है, तो उसका अटैचमेंट कम हो जाता है. सो दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द पाथ. ठीक है, वन ऑफ द वे ऑफ रिड्यूसिंग द अटैचमेंट ऑफ सोल, उसको आगे बढ़ने के लिए. सो बॉडी बर्न करना इज वॉट इज शास्त्रिक वे गिवन इन वेदर्स. ठीक है, some religions they don't believe, they believe that usko burn karke, usko band karke rakho, zameen ke andar rakho, ya aisa rakho, bury karke rakho. Aur bury karke rakha, they think that in their religion, what is the concept, that after they think that after qayamat jab aayegi, or at the end of the world, then Lord will make everybody, all his devotees he will make, baki sab ko uthayenge nahi, sirf devotees ko kya bolenge, tum uth jao, तुम उठ जाओ. ठीक है, उनको उठा लेंगे वो लोग, ऐसा उनका कंसेप्ट है. सो दैट इज लाइक वो कंसेप्ट, आई डोंट नो वो कहां से आया, क्या आया है, बट दैट इज लाइक कंसेप्ट. तो दे डोंट बिलीव इन सोल, एक्चुअली दे बिलीव इन बॉडी, सोल पे उनको फेथ नहीं है. सो दैट्स व्हाई दैट इज द कंसेप्ट. विल वेगन फूड बिकम पॉपुलर, दिस वाई कंसिडर शुद्ध सत्व और आउट ऑफ इग्नोरेंस. क्वेश्चन बहुत पावरफुल पूछा आपने. वेगन फूड नाउ डेज, वेगन वेजिटेरियन फूड का एक कंसेप्ट है, पीपल आर बिकम वेगन. सो ये कुछ एक्सट्रीम में जाता है वेगन भी, दे डोंट एक्सेप्ट काउ मिल्क ऑल्सो, जैसे वो बोलते हैं काउ का मिल्क भी नहीं लेना चाहिए, ये भी तो वो एक्सट्रीमिज्म में है. सो वी हैव टू कम टू दिस कंक्लूजन दैट इफ इट इज गिवन इन शास्त्रज, ठीक है, देन इवन इफ इट इज उल्टी वोमिट ऑफ एनिमल एंड शास्त्र सेड दैट इट इज प्योर, देन वी शुड टेक इट. लाइक हनी इज वॉट, हनी इज वोमिट ऑफ हनी बी, then we should take it. Cow dung, it is stool of animal, correct? But still, Shastra say that stool, gomutra, cow dung, that is very pure. वो घर उससे साफ हो जाता है, purify हो जाता है घर. तो शास्त्र बोल रहे हैं, then we should accept that. If Shastras are not telling and then we become vegetarian in whatever level we can. हम बोलते हैं अगर I don't eat drink milk, why? Because actually vegetarianism, हम किसी animal से लिया हुआ product नहीं खाते. But our Shastras बोल रहे हैं milk is very essential for human and cow is our mother. We will drink the milk of cow as the love of that cow. वो mother का milk है, ठीक है? Like that we are drinking that milk for nourishment of body. Krishna has given that specially. So then we are शास्त्र को ये कर रहे हैं,
क्या कहते हैं सपोर्ट करते हैं, वी आर फॉलोइंग एवरीथिंग एज पर शास्त्र, बट दोज पीपल वो शास्त्र यह शास्त्र विदिन उत्सर्ज वो शास्त्र को नहीं फॉलो करते, दैट्स वाई दे आर इन मोड ऑफ पैशन और इग्नोरेंस. ठीक है, दे विल गो इन पैशन इग्नोरेंस में जाएंगे वो लोग, बट दे आर नॉट इन मोड ऑफ शुद्ध सत्व में नहीं है वो. ठीक है, नॉट इवन गुडनेस में भी आना डिफिकल्ट है, बिकॉज गुडनेस में भी, गुडनेस का भी यही सिम्टम है कि गुडनेस में भी जो भी किया जाता है वो शास्त्र के हिसाब से किया जाता है, दैट इज गुडनेस. सो वो ऐसा नहीं कर रहे, सो देन वेगन ऑल्सो नॉट बी इन गुडनेस. कैन भगवद गीता भी डोनेटेड अथीस्ट पर्सन और पर्सन मोड ऑफ, यस मैसेज ऑफ कृष्णा कॉन्शियसनेस कैन बी गिवन टू एवरीबडी, टुमारो विल डिस्कस दैट. ठीक है, कल 18 चैप्टर में कृष्णा हिमसेल्फ टेल्स, ठीक है, दैट those who give this message to others, they are very dear to me. So we can give this to everybody and anybody in this world, message of Krishna consciousness, because we don't know what will bring that person out from ignorance, correct? Somebody's ignorance, we should feel very pity for that person, ki ye, he is going down now, okay? He is going down into the deep ignorance state. Now this soul, after this birth, what body he will get, we don't know. कौन सा बॉडी मिलेगा हमें पता नहीं है. सो वी शुड बी वेरी कंपैशनेट. श्रील प्रभुपाद वॉज सो कंपैशनेट, एट द एज ऑफ 70 ही वेंट टू फॉरेन कंट्रीज फॉर गिविंग दिस मैसेज ऑफ कृष्णा कॉन्शियसनेस. तो हमें समझना चाहिए कि हम तो यंग है. ठीक है, ऑल ऑफ अस आर यंग, और एटलीस्ट वॉट एवर अवर एज विल बी, वॉट एवर आई कैन गिव टू अदर्स, ठीक है, दैट इज लाइक ए मेन एम ऑफ अवर लाइफ. हमें वो देना चाहिए, दिस मैसेज वी हैव गॉट, वी शुड गिव इट टू अदर्स. एंड ऑल ऑफ अस आर अटेंडिंग नाउ दिस भगवद गीता सेशंस, बट ये सेशन सुन के वी शुड नॉट जस्ट कीप क्वाइट. ठीक है, बाबा साहेब अंबेडकर वन सेंटेंस आई लाइक वेरी मच. ठीक है, ही सेज दैट शिक्षण हे वाघिणीचे दूध आहे जे प्यायल्यानंतर कुणी गुरगुरल्याशिवाय राहू शकत नाही, दॅट इज इन मराठी. ही सेज दॅट this education is like milk of a tigress. Okay, if anybody drinks this education, material education jo hai, drinks it, then he will not be able to stop roaring like an animal. Okay, roar karna wo bhulega nahi, he will roar anyhow. So similarly, if Krishna consciousness is such that if we hear this message of Krishna consciousness, message of Bhagavad Gita, we will not be able to, we should not keep quiet, we should not keep it up to ourselves, we should give it to others. That should be our consciousness. We have got something, we should give it to others. We are giving it through this Bhagavad Gita sessions. You can give to others by calling them for these sessions. ठीक है, तो आगे भी अगले जो भगवद गीता के जो ये होंगे courses, उसके लिए आप सबको बुला सकते हैं. ठीक है, tomorrow we will discuss more about that, because 18th session में I will tell you some more things, how Krishna tells about, what is Krishna's opinion about this. Yes. Is it sin to share knowledge to a person who is not interested hearing it? See, we can take a horse to lake, but we cannot force him to drink the water, correct? So we can do our part of telling, but if the person is not listening, a person does not want to listen, then forcing is not correct. But we can just tell. If the person is our own mother, father, person is our own daughter, son, ye bhi hai. So mother, father, hai, it is not possible for us to tell them because they are elder than us. Okay? Knowledge transfer niche se upar nahi hota, upar se niche hota. But if we are parents and if children you have to give message, then we can tell them little, we can force them to do some activities, spiritual activities to certain extent we can ask them to do. But if we feel that they don't want to do that, okay, if you feel they don't want to do that, then we should not force. Everybody has his own, takes his own time to come up. Okay, so we should give time to them. But very important is we should continue. Yes, correct. So very important is we should continue with our Krishna consciousness very strongly, very powerfully. What happens is when people see us practicing staunchly, regularly, then they will develop also attraction, they will also develop respect for Krishna consciousness, for us, because they see that there is change in this person because of practicing Krishna consciousness daily, and he or she is doing with so much determination daily, regularly. So if we do that, nobody who is in our circle can remain atheist or can remain non-godly without having Krishna consciousness in his life. Very important point. Yes. Okay. Yes, messages. Yes, Mataji. I will tell. Okay.